Hello everyone, myself Priyanka Joshi. I'm assistant professor in Natural College of Health Science, Greater Noida. Today we're discussing about the important topic in fundamental of nursing for the BSc first year student, that is the care of unconscious patient. Okay, so before starting the topic, I just want to give a small review about the patient care in the hospital. So student, when you're posted in the clinical side, you're facing you're dealing with the patient. Those are suffering from a different kind of disease conditions. Okay, so generally we are dividing the patient into three categories and we are providing a care to the patient according to these categories. Okay, the first category is a supportive care. Supportive care means, for example, the patient are suffering from the fever. So that patient only need the support. That means you are providing the medication, whatever the prescribed by the physicians. Okay, you have to follow this order, as well as you have to aware the people regarding their health, how they are maintaining their health, how they are prevent from the infection, because the infection is the one of the cause of fever. Okay, so this is a supportive care where you are only providing a knowledge to the person so that they have to maintain their health and prevent the further complications. Okay. Second is the partial care. Partial means where the patient are not fully depend upon the another one. Okay. For example, patient are admitted in the ortho ward and you are posting in the ortho sites and you are dealing this kind of patient who having a fracture in their lower limb or their upper extremities or upper limbs. Okay. So that kind of patient you have to provide a partial care. Okay. Partial care means because patient are maintaining their personal hygiene. If they are if their upper limb is normal and lower limb one leg fracture. Okay, so that in this condition your support, like you are providing a bed pans and also you have to help out the patient for their eliminations. Otherwise she will take, she will she or he will maintain their personal hygiene, like brushing she will do and cleaning of the mouth she will do. Okay, she will take a proper food by their own self. Okay, so these are partial care. When you're providing us partially care or partially support to the patient for maintaining their day-to-day life activities. Okay, ab uski day-to-day life activities mein support kar rahe ho. The third category is the unconscious patient, where the patient are the fully dependent. Okay, the category is called the fully dependent patient. Okay, so fully dependent means when the patient will not do anything by their own self, even the patient are not orient about their prison environment. Okay, so today we'll discuss about only this topic, that is a how you will provide the care to the unconscious patient. Okay, so let's start. So first of all, what is the consciousness? Okay, the consciousness means a state of awareness of yourself and your surrounding. Okay, jab koi person apne aap se apne surrounding area se aware hota hai कि वो कौन है, कहाँ पे है, आज डेट कौन सी है, टाइम कौन सा है, उसे क्या करना है. ठीक है, ऑल दिस थिंग्स शी नो अबाउट, ही और शी नो अबाउट. ओके, द एबिलिटी टू परसीव सेंसरी स्टिमुलाई एंड रिस्पॉन्स एप्रोप्रिएटली टू देम. अगर उसे कोई भी सेंसरी, फॉर एग्जाम्पल लाइटनिंग ब्लिंक हो रही है, ठीक है, या वेदर चेंज हो रहा है, या फिर साउंड चेंज हो गया है, ठीक है, सो मैनी स्टिमुलाइज आर देयर ना, जो हम जनरली क्या करते हैं, वी आर मीन्स परसीव करते हैं कि अब देखो साउंड लाउड हो गया है, अब स्लो हो गया है, ठीक है, ये लाइट ब्लिंक कर रही है, लाइट स्लो हो गई, डिम हो गई, या तेज लाइट आया. ठीक है, तो वो सब क्या यहाँ पे सेंसरी ऑर्गन से परसीव कर रहे हैं वो चीजें, और उसके अगेंस्ट हम क्या करते हैं, रिस्पॉन्स करते हैं. राइट, सो दिस इज अ कॉन्सियसनेस कंडीशन. ओके, व्हेन द पर्सन आर अवेयर अबाउट देयर सराउंडिंग एरिया. ओके, देयर सराउंडिंग एनवायरमेंट जहाँ पे वो प्रेजेंट है. ठीक है, दे नो अबाउट देयर ओन सेल्फ. Okay, as well as they are providing the means they are responding to particular stimuli. को भी stimuli जैसे कोई pinching हो रहा है या फिर उसे कोई पे tear हो गया है या फिर किसी stimuli को example चलते हुए कोई bit होकर लगे किसी भी चीज से. ठीक है, हमारे पैरों पे हमें means pain perceive होता है through our neural stimulation. Okay, neurons के through क्या होता है, my brain में signals जाते हैं और हम कहते हैं उस particular stimuli के against वर्क करते हैं. जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप प्रेस कर रहे हो और सडनली क्या होगा, अगर आपके हैंड में प्रेस करते हुए अगर आपका हाथ जल जाए तो इमीडिएटली क्या करते हैं, हम उसी दिन वर्क करते हैं. ठीक है, हमारे क्या है, सेंसरी स्टिमुलाई. ओके,
Now we will discuss about what is the unconsciousness. So unconsciousness means the abnormal state, okay, where the client is unarousable and unresponsible. ठीक है, हाँ, क्या होता है, पेशेंट अनअराउजेबल होता है, अनरिस्पॉन्सिबल होता है. अनअराउजेबल का मतलब होता है विल नॉट बी अराउज. अराउज मतलब जागना किसी चीज से. ठीक है, तो क्या होता है, अनरिस्पॉन्सिव होता है. मीन्स अगर कोई किसी स्टिमुलाई करते हो, स्टिमुलेट करते हो, पेन करते हो, या फिर आप उससे बातें करते हो, या फिर आप उसे कमांड कर वर्बल कमांड कर रहे हो उससे, कुछ भी आप उसे स्टिमुलाई कर रहे हो, तो वो उस पर्टिकुलर थिंग पे रिएक्ट नहीं करता. आप लाइट ब्रिंग कर रहे हो उसकी आइज में, ठीक है, ये साउंड लाउड कर रहे हो, स्लो कर रहे हो, तो पर्टिकुलर स्टिमुलाई के अगेंस्ट कोई भी रिएक्शन नहीं करेगा. वो क्या है, अनअराउजेबल है. ठीक है, वो अराउजेबल नहीं है. Then the coma is a deeper state of unconsciousness. ठीक है, coma क्या है, deepest state है unconsciousness की. Generally the unconsciousness is symptoms rather than a disease. It's a symptom rather than a disease condition. ठीक है, किसी particular disease condition का actually ये क्या symptoms है, जिसमें patient क्या होता है, unconscious हो जाता है. ठीक है, the degree of unconsciousness that vary in length and severity. ये depend करता है कि कितने duration के लिए patient को unconsciousness है, कितनी severity से. जैसे for example आप faint हो जाते हो, ठीक है, किसी भी जैसे poisonous से कोई faint हो गया, या फिर hypovolemic shock की वजह से कोई faint हो गया, ठीक है, या कोई भी ऐसी condition है जिसकी वजह से patient क्या है, short duration के लिए faint हो जाता है. ठीक है, उसे हम कहते हैं brief. ठीक है, prolong डीप कोमा. लॉन्ग यानी कि स्मॉल ड्यूरेशन के लिए हम जब फेंट होते हैं, दैट इज अ फेंटिंग, उसे हम कोमा कंडीशन नहीं बोलेंगे. ठीक है, और एक प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन के लिए अगर आप क्या है, पेशेंट फेंट हो गया, फेंट यानी कि वो रिस्पॉन्स नहीं कर रहा, प्रोलॉन्ग कंडीशन फॉर एग्जाम्पल 1 month, 2 months, 3 months, 4 months, ओके, वर्क मीन्स वो रिस्पॉन्स नहीं कर रहा, दैट इज अ अनकॉन्सियसनेस कंडीशन. ठीक है, सो दैट इज कॉलिंग अ डीप कोमा. ठीक है, understood, unconsciousness is a condition, actually this is not a disease, it's a symptom only. Okay, it depend upon the length and the severity. Length for example, just koi faint hua hai to wo bhi kya us time pe unconscious hai, theek hai, lekin short duration ke, that is a brief, aur koi prolonged condition ke liye to that is a deep coma. Okay, now the causes of the unconsciousness, so there are the several causes which are creating a symptom of the unconsciousness condition, or the creating a condition of the unconsciousness. Okay, in that the first one is the trauma. For example, RTA patient, आपने देखा होगा neuro ward में RTA के patients होते हैं. RTA is a road traffic accident patients. Okay, मतलब क्या होता है, cerebral vascular accident के patients होते हैं जिसमें directly क्या होता है, brain में injury होती है, जिससे क्या होता है, patient में पेशेंट के अंदर ब्रेन में प्रॉपरली ब्लड सप्लाई नहीं हो पाती, या फिर पेशेंट के ब्रेन में हेमाटोमा कलेक्ट हो जाता है, हेमाटोमा डेवलप हो जाता है. ठीक है, सेकंड है एपिड्यूरल और सब एपिड्यूरल हेमाटोमा. ठीक है, तो एपी जो ब्रेन का आपके एपिड्यूरल और सब एपिड्यूरल स्पेस है, वहां पे क्या होता है, हेमाटोमा हो जाता है. ओके, देन hematoma. Okay, you are the student in first year student, that is the side explaining what is the hematoma. Hematoma is a clotted blood within the tissues. ठीक है, जब टिश्यू में क्या होता है, ब्लड क्लॉटिंग हो जाती है. ठीक है, और एपिड्यूरल आपका क्या है, एपिड्यूलर इज द अराउंड द ड्यूरा मेटर, जो आपका ड्यूरा मेटर होता है उसके अराउंड, यानी उसके साइड में क्या होता है, स्पेस होता है, जिससे हम एपिड्यूरल बोलते हैं. ठीक है, थर्ड है आपका ब्रेन कंड्यूजन. ठीक है, तो ब्रेन कंड्यूजन इज अ ट्रॉमेटिक. ब्रेन कंड्यूजन का मतलब किसी भी ट्रॉमेटिक इंजरी या ब्रेन इंजरी की वजह से जो सिम्टम अराइज हुआ है. ठीक है, हाइड्रोसेफेलस, द कलेक्शन ऑफ द सीएसएफ फ्लूइड इन अ ब्रेन. ओके, स्ट्रोक. स्ट्रोक मीन होता है आपका सडन चेंज इन द ब्लड सप्लाई टू अ पर्टिकुलर पार्ट ऑफ द ब्रेन, जिसकी वजह से लॉस ऑफ एबिलिटी होती है. ठीक है, फॉर द पर्टिकुलर मूवमेंट के लिए या पर्टिकुलर पेन स्टिमुलाई के लिए. ठीक है, तो स्ट्रोक एक ऐसी कंडीशन है जब ब्रेन में क्या होती है, प्रॉपरली ब्लड सप्लाई नहीं हो पाती है, इसकी वजह से क्या होता है, पेशेंट मूव नहीं कर पाता. देन ट्यूमर. ठीक है, ट्यूमर एबनॉर्मल डेवलप, एबनॉर्मल सेल ग्रोथ है आपका ट्यूमर, जिसे हम कैंसर भी बोलते हैं. ठीक है, देन इन्फेक्शन. ओके, ड्यू टू द एनी काइंड ऑफ
whether the disease condition or infection generally कब होता है, जब हमारी body में कोई foreign substance enter करता है, ठीक है? Meningitis, inflammation of the meninges layer of the brain, ठीक है? Brain की जो meninges layer होती है, उसमें inflammation होती है, उसकी वजह से patient को unconsciousness होती है, ठीक है? Infection ही brain में कोई भी किसी भी तरह का infections है, ठीक है? Encephalitis, inflammation of the brain, ठीक है? Then आपका आता है हाइपोग्लाइसीमिया. हाइपोग्लाइसीमिया का मतलब होता है जब आपका ग्लूकोज लेवल डिक्रीज हो जाता है, या पर हाइपरग्लाइसीमिया आपका ग्लूकोज लेवल इंक्रीज हो जाता है. दोनों ही कंडीशन में पेशेंट को अनकॉन्शियसनेस हो सकती है. हिपैटिक एंसेफेलोपैथी. हिपैटिक एंसेफेलोपैथी का मीनिंग होता है जब क्या होता है आपके एक्चुअली एक ये न्यूरोसाइक्लेटिक कंडीशन है, जिसमें क्या होता है आपके एबनॉर्मल एक्टिविटीज होती है ब्रेन में, ठीक है? और इसके साथ में क्या होता है लीवर डिसफंक्शनिंग होती है, ठीक है? किसकी वजह से हो सकता है ये? अगर ब्रेन कोई भी अगर ट्रॉमा हुआ है या फिर कोई भी एक्सक्लूजन हुआ है ब्रेन में, ठीक है? देन है आपका हाइपोनेट्रीमिया. हाइपोनेट्रीमिया लो सोडियम कंसेंट्रेशन इन अ ब्लड. जब ब्लड में सोडियम की कंसेंट्रेशन डिक्रीज जाती है तो उसे बोलते हैं हाइपोनेट्रीमिया. ओके, नेक्स्ट वन इज अ ड्रग एंड अल्कोहल ओवरडोज. अगर कोई पेशेंट ओवरडोज किसी भी ड्रग्स की लेता है या ओवरडोज ऑफ अल्कोहल कंजप्शन करता है तो उसकी वजह से बोलते हैं इनकॉन्सेंसनेस हो सकती है. नेक्स्ट वन इज अ पॉइजनिंग एंड इंटॉक्सिकेशन. द पॉइजनिंग मीन्स कोई भी ऐसा टॉक्सिक सब्सटेंस इनहेल करने की वजह से क्या ब्रेन में ब्लड सप्लाई लॉस हो गया, ठीक है? उसकी वजह से पेशेंट को अनकॉन्शियसनेस की कंडीशन हो गया. सो दीज आर द एक्चुअली द सेवरल कॉजेस ऑफ अनकॉन्शियसनेस. ओके, नाउ सो व्हाट आर द साइन एंड सिम्टम्स इफ द पेशेंट आर अनकॉन्शियस. सो हाउ यू विल फाइंड आउट द पेशेंट इज अनकॉन्शियस बाय द दीज साइन एंड सिम्टम्स. द पर्सन विल नॉट बी रिस्पॉन्सिव. पेशेंट रिस्पॉन्स नहीं करता. कोई तो स्टिमुलाई करते हो, टच करते हो, कोई एक्टिविटी करते हो, कोई साउंड प्रोड्यूस करते हो, किसी भी स्टिमुलाई के जो आप पेन दे रहे हो, पिंचिंग करो, पेशेंट उसके लिए रिस्पॉन्स नहीं करता है, ठीक है? इज अनअवेयर ऑफ हिज सराउंडिंग एंड डज नॉट रिस्पॉन्ड टू साउंड. ठीक है, वो अपनी सराउंडिंग एरिया से अनअवेयर होता है, उसे नहीं पता कि वो कहाँ पर है, ठीक है? कोई भी अगर साउंड उसे प्रोड्यूस करता तो उसको रिस्पॉन्स नहीं करता. मेक नो पर्पजफुल मूवमेंट. वो कोई भी पर्पजफुल मूवमेंट नहीं करता. जैसे फॉर एग्जाम्पल आप पेशेंट का बेड में आपको उसको पोजिशन देनी है, तो अगर आप उसके लिम्स वगैरह एक्सट्रीमिटीज को आप फ्लेक्स करते हो या एक्सटेंड करते हो तो वो आपको सपोर्ट करता है, कोऑर्डिनेट करता है. बट इसमें क्या है, कोई पर्पजफुल मूवमेंट नहीं करता वो. अगर आप उसे वर्बल मोटराइज करते हो, वर्बलाइज करते हो, तो भी वो आपके वर्बल के लिए कोई भी रिस्पॉन्स नहीं करेगा. मीन्स वर्बल का मतलब जब अगर आप उसे कोई कमांड दे रहे हो कि अपनी हैंड को अप करो या अपने लेग को अप करो, ठीक है, या इस तरफ देखो या इस तरफ टर्न करो, वो कुछ भी नहीं मूवमेंट कर सकता, ठीक है? डज नॉट रिस्पॉन्स टू क्वेश्चन और टच. आपके टच का या फिर कोई भी क्वेश्चन आंसर करते हो तो रिस्पॉन्स नहीं करता. ड्राउजीनेस. ओके, ड्राउजीनेस का मतलब होता है फीलिंग ऑफ द स्लीपर, ठीक है? बीइंग अ स्लीपिंग मींस पेशेंट को क्या होता है स्लीपिंग, ऐसा लगता है जैसे नींद आ रही है, ठीक है? इनएबिलिटी टू स्पीक और मूव पार्ट ऑफ हिज और हर बॉडी. वो अपने कोई भी पार्ट को मूव नहीं कर सकता. लॉस ऑफ बाउल एंड ब्लैडर कंट्रोल दैट इज कॉल्ड इनकॉन्टिनेंस. इनकॉन्टिनेंस ऑफ द बाउल एंड द ब्लैडर, ठीक है? इनकॉन्टिनेंस के बारे में मैं आपको लास्ट स्लाइड में पढ़ाया था. सो पेशेंट की अपने जो बाउल और ब्लैडर के स्पेंचर होते हैं उसमें कंट्रोल नहीं होता है, ठीक है? नेक्स्ट वन इज द स्टूपर. ओके, स्टूपर मींस थॉट आर नॉट क्लियर. जिसके थॉट जो होते क्लियर नहीं होते हैं वो क्या होते हैं, सबके अनकॉन्शियसनेस के पेशेंट होते हैं ना, जब वो रिकवर भी करते हैं ना, तो जो रिकवरी करते हैं तो पहले उन्हें कुछ भी याद नहीं रहता, इवन उन्हें कुछ नहीं पता होता वो क्या वर्बल कर रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, ठीक है? दे डोंट नो एनीथिंग. वो कुछ भी बोलते हैं, ठीक है? सो जनरली क्या होता है, जो अनकॉन्शियस पेशेंट्स होते हैं वैसे तो वो कुछ वर्बलाइज नहीं करते, ठीक है? दे आर काइंड लाइक अ स्टूपर, जिन्हें कुछ भी नहीं पता, उनके थॉट कुछ नहीं होते, नथिंग, उन्हें कोई भी थिंकिंग नहीं होती है, ठीक है? So these are the unconsciousness condition. This is the start. This second picture is seeing the starting condition when we are sitting in the position of bed like that. Okay. Another one is the respiratory changes. So in the respiratory changes, kind is choke respiration, cluster breathing, and ataxia breathing, hyperventilation. So इसमें क्या होता है, patient को abnormal pattern of breathing होती है, ठीक है? जिसमें क्या होता है, progressive deep breathing or faster breathing, ठीक है?
टाइमी ब्रीथिंग जो होती है वो आपकी होती है डीप ब्रीथिंग एंड फास्टर ब्रीथिंग. अटैक्सिक और क्लस्टर ब्रीथिंग में होती है एक साथ ब्रीथिंग. क्लस्टर का मतलब होता है बंच काइंड ऑफ, ठीक है. तो फास्ट ब्रीथिंग रहता है और रैपिडली ब्रीथिंग मीन्स रैपिडली ब्रीथिंग करता है और सैलो ब्रीथिंग होती है, ठीक है. सेम जो अटैक्सिया ब्रीथिंग होती है उसमें बियॉन्ड ब्रीथिंग ही बोलते हैं, ठीक है. इसमें पेशेंट क्या करता है क्विकली ग्रुप ऑफ क्विकली ब्रीथ होता है और सैलो ब्रीथ होता है, यानी कि फास्ट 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 ब्रीथ होता है, ग्रुप ऑफ ब्रीथ होता है कि एक साथ बहुत सारी ब्रेथ लेना स्टार्ट करता है. जस्ट थिंक अबाउट अगर हम एक साथ बहुत सारी ब्रेथ लेंगे तो क्या होगा, जो हमारा O2 और CO2 इन और आउट की जो प्रोसेस है हमारी जो लंग्स की नॉर्मल प्रोसेस है, ठीक है, उसमें क्या होगी प्रॉब्लम्स होगी. पेशेंट का हाइपर वेंटिलेटेड होगा, तो हाइपर वेंटिलेटेड की सिचुएशन आती है आपकी अटैक्सिक ब्रीथिंग और क्लस्टर ब्रीथिंग की वजह से. क्लस्टर यानी जो एक साथ ग्रुप में जब ब्रीथिंग लेते हैं. अटैक्सिक ब्रीथिंग का मतलब होता है आपकी सैलो और रैपिड ब्रीथिंग. ओके, नाउ द असेसमेंट. सो हाउ यू विल असेस द पेशेंट, ओके, बाय द ग्लासोकोमा स्केल. ठीक है, ग्लासोकोमा स्केल में हम थ्री थिंग्स देखते हैं. द फर्स्ट वन इज आई रिस्पॉन्स, वर्बल रिस्पॉन्स सेकंड, एंड थर्ड इज द मोटर रिस्पॉन्स. ओके, सो इसके अलावा आई विल डिस्कस दिस GCS afterward, okay. Then the vital sign in TPR, temperature, pulse, respiration आप चेक करोगे, BP आप मॉनिटरिंग करोगे. क्योंकि आपने देखा होगा जो अनकॉन्सियस पेशेंट होते हैं वो जनरली हम वेंटिलेटर पर रखते हैं. इसमें क्या होता है, वेंटिलेटर एक मॉनिटर होता है, ठीक है. उस मॉनिटरिंग में हम लोग चेक करते रहते हैं कि पेशेंट का O2 सैचुरेशन कितना है, CO2 कितना है, FiO2 कितना है, PO2 कितना है, ठीक है. इसके अलावा टेम्परेचर, पल्स, रेस्पिरेशन कितना चल रहा है, ठीक है. टेम्परेचर तो हम बाय थर्मामीटर ही चेक करते हैं. ओके, देन द प्यूपल, प्यूपल साइज एंड रिएक्शन. हम प्यूपल के साइज और रिएक्शन देखते हैं. जनरली अगर प्यूपल में कोई रिएक्ट नहीं करते, अगर आप कोई भी लाइटनिंग करते हो उसमें, ठीक है. लिम्फ मूवमेंट एंड टेंडन रिफ्लेक्स, तो आप पेशेंट के अगर लिम्फ मूवमेंट से चेक कर सकते हो, उसके अनकॉन्सियसनेस और टेंडन रिफ्लेक्स से चेक कर सकते हो, ठीक है. लिम्फ जैसे हम ये करते हैं, टेंडर रिफ्लेक्स को पटेला रिफ्लेक्स बोलते हैं. हम तो इसमें करते हैं जब हम क्या करते हैं, टूलिंग परकशन हैमर से जो हम पटेला में स्लाइटली मूव करते हैं, यानी कि हम उसे थोड़ा भी हम करते हैं, ठीक है. तो क्या होता है, इमीडिएटली क्या होती है, हमारा जो लेग्स होता है वो अंदर की तरफ मूव करता है, ठीक है. वो इंडिकेट करता है कि हमारे स्पाइनल कॉर्ड में क्या कर रही है, वो थ्रू न्यूरॉन्स फॉर इंफॉर्मेशन जा रही है. जिससे कहते हैं इमीडिएटली हमारा जो लेग करता है उससे गेंद मूवमेंट करता है, जिस कॉल्ड द टेंडर रिफ्लेक्स और नी मूव. इसके अलावा हम लेंथ मूवमेंट चेक करते हैं, ठीक है. जनरली वी विल असेस बाय दीज वन इज अ न्यूरोलॉजिकल एग्जामिनेशन. So now we'll discuss about the glaucoma scale. Okay. So glaucoma scale, in that I told you generally kya karte hain, three things assess karte hain, the eye response, verbal response and the motor response. Okay. Eye response mein first agar patient ki eye spontaneously open ho rahi hai to aap se 4 mark doge. अगर आपने उसे बोला है कि आई ओपन करे तो आप उसे 3 मार्क दोगे. अगर आप उसे किसी पेन के थ्रू आप पिंच कर रहे हो कि पेशेंट उसके अगेंस्ट अपने आई ओपन कर रहा है तब से 2 रिस्पॉन्स दोगे. अगर पेशेंट स्टिमुलाई करने के बाद भी कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है तो आप उसे 1 मार्क दोगे. ओके, नेक्स्ट वन इज वर्बल रिस्पॉन्स. ठीक है, तो वर्बल रिस्पॉन्स में ओरिएंट टू टाइम, प्लेस एंड पर्सन. जब पेशेंट से पूछोगे टाइम कितना हुआ है, वो कहाँ पर है, ठीक है, वो कौन है, ठीक है, उसे कितना टाइम हो गया यहाँ आए हुए, या उसे उस दिन क्या हुआ था, दैट मीन ही इज अवेयर अबाउट देयर नियरेस्ट सराउंडिंग एरिया. जहाँ पे वो प्रेजेंट है वहाँ पे उसे पता है कि वो हॉस्पिटल में. पेशेंट आपको बोलता है मैं हॉस्पिटल में हूँ, ठीक है, और मुझे उस दिन ये प्रॉब्लम हुई थी, दैट मीन वो क्या है. और आज जनरली अगर अनकॉन्सियस पेशेंट जब रिकवर करता है तो उसे ये याद नहीं होता है कि टाइम कितना हुआ है या फिर डे कौन सा है. जब तक उसके ड्यूरेशन वाला टाइम है उसे नहीं पता कितने दिन तक हुआ हुआ, लेकिन हम उसे पूछ सकते हैं, वो देख के बता सकता है एरिया को कि ये हॉस्पिटल है, ठीक है. नाउ द कंफ्यूज, ठीक है, तो आप अगर वो ओरिएंटेड है फुली तो 5 मार्क दोगे. अगर वो कंफ्यूज है, कंफ्यूज मतलब होता है कि नहीं मैं हॉस्पिटल में हूँ, नहीं मैं घर पे हूँ या मैं कहीं और, ठीक है, या फिर आपको बोलता है आज इतना है. आज अगर आप 2019 या 2020 की आप बात करते हो, अगर 2014 आपको बताता है, दैट मीन क्या है, वो कंफ्यूज है, ठीक है, उसके थॉट क्लियर नहीं है, ठीक है. इन अब तो आप 4 मार्क दोगे.
inappropriate word, अगर inappropriate word होता है, ऐसा कुछ word होता है जो means unrelated word है, आपसे कुछ पूछ रहा है, कुछ और बोल रहा है, तो आपसे 3 marks हो गए. Incomprehensive sound, वो सिर्फ sound produce कर रहा है, like इस चीज़ की आपने कहा ना unconscious patient जब recovery करते हैं ना, तो वो बहुत ही slurred sounds सा करते हैं, आपको समझ में नहीं आता कि वो क्या बोल रहे हैं, ठीक है. Then no response, आपने कुछ पूछा उसने कोई response नहीं किया, ठीक है, तो आप दोगे 1. Now the best motor response. In the best motor response, वो भी the command, ठीक है, क्योंकि आप उसे command दे रहे हो, वो उसको follow कर रहा है, तो आपको 6 दोगे. Then move to localized pain. आपका जहाँ पे उसे particular localized pain कर रहे हो, ठीक है. जैसे for example आपने plantar reflex देखा और आपने plantar reflex कोई भी blunt thing लिया और आपने उसके जो उसका feet है वहाँ पे stimulate किया, ठीक है, और वो उसके लिए आपको रिस्पॉन्स कर रहा है, या फिर आपने पिंच किया अब वो उसके लिए रिस्पॉन्स कर रहा है, मूव कर रहा है अपने लेग्स को वहाँ पे. हम जनरली क्या करते हैं, जो चीज हमें हार्म करती है हम उसे इमीडिएटली वहां से हटा लेते हैं, फिर उसको, तो अगर वो ऐसा करता है तो 5 marks होगी. फ्लेक्सम विड्रॉल फ्रॉम पेन, ठीक है, अगर वो अपने लिम को वहां से विड्रॉ तो नहीं कर पा रहा है लेकिन फ्लेक्स कर रहे हैं, फ्लेक्स कर रहा है ताकि वहां से विड्रॉ हो सके, मतलब पूरा लिम को मूवमेंट नहीं कर पा रहा. 5 में क्या था, पूरा लिम को मूवमेंट कर रहा था, देखिए अभी क्या है, अभी उसके लेग्स में आप पिंच कर रहे हो, तो वो सिर्फ क्या कर रहे हैं, उसे फ्लेक्स कर रहे हैं पेन, ताकि उसका पेन जो पेन स्टिमुलाई है वो उसे दूर हो जाए, उसे पेन फील ना हो. 4 marks हो गए. एबनॉर्मल फ्लेक्शन, पर फ्लेक्शन तो कर रहे हैं लेकिन एबनॉर्मल वे से कर रहा है, उसे कंप्लीट फ्लेक्शन नहीं हो पा रहा, जैसे हम बोलते हैं डिकॉर्टिकेट, ठीक है, आई शो यू वन पिक्चर ऑफ डिकॉर्टिकेट, दैट इज अ डिकॉर्टिकेट. पेशेंट को आपने क्या किया, लाइक पेशेंट का पेन्स आपने कहीं, फॉर एग्जाम्पल आपने लेग्स में फील किया, उसके पेन्स किया और उसके इस तरह से एक्सट्रीमिटीज हैं वो एबनॉर्मल फ्लेक्शन हो रही है, ठीक है, अंडरस्टूड. विड्रॉल के लिए नहीं, वो एबनॉर्मल मीन्स अपने लेग्स को, मीन्स अपने जो लिम्स है उसको इस तरह से फ्लेक्स कर रहा है. नेक्स्ट है आपका एबनॉर्मल एक्सटेंशन एंड डिसेलिब्रेट, ओके, डिसेलिब्रेट लाइक दैट, ये आपका डिसेलिब्रेट, ये क्या एक्सटेंड कर रहा है आपने अब लोअर एक्सट्रीमिटीज को, अपर एक्सट्रीमिटी को इस तरह से किसी पर्टिकुलर पेन स्टिमुलाई के लिए एक्सटेंड कर रहा है, ठीक है. तो अगर फ्लेक्शन कर रहा है, डिकॉर्टिकेट कर रहा है तो 3 marks हो गया, अगर एक्सटेंशन कर रहा है तो 2 marks हो गए, कोई रिस्पॉन्स नहीं करता किसी भी स्टिमुलाई के लिए तो 1 mark हो गए. अंडरस्टूड. नाउ द टोटल स्कोर इज 15. द कोमाटोस क्लाइंट इज 8 और लेस, अगर कोमा में है क्लाइंट तो उसके क्या होगा, 8 से लेस होगा, और टोटली अनरिस्पॉन्सिव होगा, फुल्ली अनकॉन्शियस पेशेंट होगा तो 3. नाउ सो यू हैव सी स्टूडेंट्स, व्हेनेवर वी हैव टू प्रोवाइड द व्हेनेवर द पेशेंट आर केम टू द हॉस्पिटल और उसके अनकॉन्शियस नहीं कंडीशन है, तो कुछ हम डायग्नोस्टिक टेस्ट कराते हैं पेशेंट के, सो दैट की जो इंटरनल जो प्रॉब्लम्स हैं या फिर अनकॉन्सियसनेस की वजह से जो उसकी बॉडी में जो भी चेंजेस आए, क्योंकि अब क्या ब्रेन का उसकी बॉडी में कंट्रोल नहीं है, स्पिंचर में उसे कंट्रोल नहीं है, ठीक है, पेशेंट लाइन डाउन पोजीशन में अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर सकता, मूव नहीं कर सकता, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, हमारे जितने भी इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं उनके फंक्शनिंग क्या होती है, डिसफंक्शन जाते हैं, प्रॉब्लम्स आती हैं, ठीक है. सो इन दैट, सो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे पेशेंट का प्रोग्नोसिस इतना है या इंटरनल फंक्शन, इंटरनल ऑर्गन प्रॉपर वर्किंग वर्क कर रहे हैं, थ्रू द डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन. ओके, उसके लिए हम क्या करते हैं, एक्सरे करते हैं पेशेंट को, ठीक है, एमआरआई किया जाता है, एमआरआई किया जाता है फॉर एग्जांपल, और ये हम तब भी करते हैं व्हेन वी आर फाइंड आउट द व्हाट आर द कॉज बिहाइंड द अनकॉन्शियसनेस, ये पेशेंट को अनकॉन्शियसनेस क्यों हुआ है, इट मे बी कि उसे ट्यूमर हो, इट मे बी कि उसे इंट्राक्रैनियल ब्लीडिंग हो रही हो, ठीक है, इसमें एमआरआई हम करते हैं, MRI is a magnetic resonance imaging, ठीक है, इसके फुल फॉर्म है magnetic resonance imaging, ठीक है, और ये हम करते हैं किसी भी ट्यूमर को फाइंड आउट करने के लिए, कैंसर को फाइंड आउट करने के लिए, ठीक है, वैस्कुलर एबनॉर्मलिटीज अगर हुई, फॉर एग्जाम्पल क्लॉटिंग हो गया, ये वेसल्स ब्लॉक हो गए जिसकी वजह से प्रॉपरली ब्लड सप्लाई नहीं हो पा रही है, इंटरक्रैनियल ब्लीडिंग हो रही है, ठीक है, तो उसके लिए हम MRI करवाते हैं. सिटी, सिटी मीन्स कंप्यूटराइज्ड टोमोग्राफी, ओके, तो सिटी हम करते हैं सेरेब्रल एडिमा के लिए, ये फाइंड आउट करने के लिए ब्रेन कोई एडिमा प्रेजेंस है या नहीं है, इट मे बी कि एडिमा के वजह से पेशेंट को अनकॉन्शियस कंडीशन भी हो. इन्फ्रैक्शन के लिए हम करते हैं, ओके, देन द हाइड्रोसेफेलस, ओके, हाइड्रोसेफेलस इज अ कलेक्शन ऑफ द सीएसएफ फ्लूइड इन अ ब्रेन, ओके.
Now, next one is the lumbar puncture. ठीक है, हम क्या करते हैं इसके अलावा lumbar puncture करते हैं. Lumbar puncture करते हैं हम cerebral meningitis के लिए. ठीक है, अगर अगर meninges layer में कोई भी cerebral meninges layer में कोई inflammation हुआ है तो उसे find out करने के किसके through करते हैं हम CSF through lumbar puncture में क्या करते हैं हम इसे for example like that के lumbar puncture कर रखा है. ठीक है, तो इसमें क्या करते हैं हम CSF fluid, cerebral spinal fluid को collect करते हैं, evaluate करते हैं इसके through different kind of abnormalities, okay, spine or brain का. Then PET, PET क्या है आपका? Positron emission tomography, okay. So positron emission tomography generally हम क्यों करते हैं? ये जैसा देखा गया है जो oncology वाले patients होते हैं उनके diagnosis के लिए, जैसे malignancy मतलब tumor के diagnosis के लिए हम ये करते हैं. इसके अलावा किसी patient को infection हो, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल पेशेंट को पायरेक्सिया है, ठीक है, अननोन रीजन से पायरेक्सिया है, या फिर न्यूरोलॉजिकली हम करते हैं एपिलेप्सी को, डिप्रेशन, डिमेंशिया को, ठीक है, इसको फाइंड आउट करने के लिए, सीजर्स, कन्वर्जन स्टेट्स को देखने के लिए, इन्फेक्शन को फाइंड आउट करने के लिए भी करते हैं. तो किसी पर्टिकुलर मीन्स डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन, फाइनल डायग्नोसिस के लिए भी हम पैड करते हैं. ओके, ईईजी का मतलब होता है इलेक्ट्रो एनसेफेलोग्राम. ओके, तो इलेक्ट्रो एनसेफेलोग्राम हम करते हैं, इलेक्ट्रिक एक्टिविटी ऑफ द सेरेब्रल कॉर्टेक्स, हमारा सेरेब्रल कॉर्टेक्स है उस इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को देखने का. आपको पता होगा हमारे ब्रेन में क्या होते हैं, पल्सेस राइड होती है. ठीक है, तो हम पल्सेस की एक्टिविटीज को देखने के लिए हम क्या करते हैं, पर्सन का ईईजी गिराते हैं. ठीक है, जनरली क्या होता है, ये हमारे सीजर्स के लिए, एपिलेप्सी के लिए, हार्ड इंजुरी और स्प्लीनिंग प्रॉब्लम्स जो होती है उसके लिए हम ईईजी करते हैं. ओके, देन ब्लड टेस्ट, ब्लड टेस्ट में हम सीबीसी होता है कंप्लीट ब्लड काउंट, ठीक है, हम सेंड करते हैं. इसके अलावा एलएफटी यानी लीवर फंक्शन टेस्ट हम सेंड करते हैं, आरएफटी यानी रीनल फंक्शन टेस्ट हम सेंड करते हैं, एबीजी यानी आर्टेरियल ब्लड गैस हम सेंड करते हैं. ठीक है, एक बात और बता दूं मैं आपको, सीबीसी, ओके, सीबीसी हम क्यों करते हैं, सीबीसी हम करते हैं कंप्लीट ब्लड काउंट देखने के लिए, जिसमें हम क्या करते हैं प्लेटलेट्स वगैरह देखते हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी बॉडी में. ठीक है, इसका एलएफटी हम लीवर फंक्शन टेस्ट के लिए करते हैं कि जो पर्सन का जो लीवर फंक्शन है वो प्रॉपर है या नहीं है. ठीक है, इसके अलावा हम रीनल फंक्शन टेस्ट करते हैं, रीनल फंक्शन जो उसकी किडनी है वो प्रॉपरली फिल्ट्रेट कर रही है नहीं कर रही है, या फिर जो बॉडी में इम्प्योरिटीज है प्रॉपरली बॉडी से आउट हो रही है नहीं हो रही है. ठीक है, इसके अलावा एबीजी करते हैं, एबीजी आपके जनरली जो आपके पेशेंट्स होते हैं, अनकॉन्शियस पेशेंट्स होते हैं, उनमें जनरली हम सैंड करते हैं टू फाइंड आउट एनी एब्नॉर्मलिटी, फॉर एग्जांपल O2 सैचुरेशन ब्लड में, O2 लेवल और CO2 लेवल देखने के स्पेशली एबीजी करते हैं. ठीक है, इसके अलावा ब्लड का पीएच लेवल देखने के लिए हम क्या करते हैं, एबीजी करते हैं. ठीक है, इनमें जनरली क्या करते हैं हम कि जो हमारे इसमें क्या करते हैं, चेक करते हैं आर्टरी से, चेक हाउ टू वेल योर लंग आर एबल टू मूव ऑक्सीजन इनटू द ब्लड एंड रिमूव फ्रॉम द CO2. क्योंकि हम देखते हैं कि जो हमारे लंग्स हैं वो ब्लड में मतलब चेक करते हैं इसमें कि आर्टीरियल ब्लड में जो आपका लंग है वो एबल है ऑक्सीजन मूव करने के लिए थ्रू द ब्लड और इम्प्योरिटी रिमूव करने के लिए थ्रू द ब्लड, यानी कि जो ब्लड से जो इम्प्योरिटीज आउट हो रही है और ऑक्सीजन जो ऑल ओवर बॉडी में सप्लाई हो रहा है लंग्स एक्टिविटीज के थ्रू वो नॉर्मल है या नहीं है. ठीक है, नेक्स्ट वन, इन दिस पिक्चर वी आर कि आपका स्पाइनल रिटी इंसर्ट किया, जैसे CSF फ्लूइड कलेक्शन करते हैं. ठीक है, टू फाइंड आउट एनी काइंड ऑफ एब्नॉर्मलिटी इन स्पाइन और ब्रेन में देखने के लिए, या फिर कितना अमाउंट ऑफ CSF फ्लूइड प्रेजेंस इज हाइड्रोसेफालस. Then, इसके अलावा जो नीचे वाला जो पिक्चर्स है इसमें जैसे आपका MRI कैमरा या सिटी स्कैन के लिए ऐसी मशीन को यूज किया जाता है, सेम लाइक दैट ऐसी मशीन. नाउ द कॉम्प्लिकेशन ऑफ द इमोबिलिटी, अब पेशेंट क्या अनकॉन्शियस है, अनकॉन्शियस दैट मीन पेशेंट आर नॉट मोबिलाइज एवरीवेयर, इवन वो कुछ भी नहीं कर सकता, मूव नहीं कर सकता, मोबिलाइज क्या करेगा. ठीक है, सो अब ऐसी कंडीशन में क्या होता है, पेशेंट को डिफरेंट काइंड ऑफ कॉम्प्लिकेशन होता है. अगर हम आपको बोले कि आपको बेड में रहना है तो उससे क्या होगा, अगर हम 2 or 3 hours के लिए पोजिशन में रहते हैं तो क्या होता है, वी आर हैविंग पेन, बैक पेन, बटक्स पेन होते हैं, इवन कभी कभी क्या होता है हमारे जो सर्कुलर होता है पर्टिकुलर लिम्ब से स्टॉप हो जाते हैं, हमें थोड़ा सेंसेशन अनसेंसेशन से फीलिंग स्टार्ट हो जाती है, हम टायर्ड हो जाते हैं. ओके, काफ़ी देर तक अगर हम लिम्ब्स को अपने हैंग रखेंगे तो क्या होंगे, उसमें स्वेलिंग आना स्टार्ट हो जाएगा. जस्ट थिंक अबाउट कि हम एक
3 to 4 hours, 5 to 6 hours के लिए अगर हम कोई जर्नी करते हैं तो हम कितनी प्रॉब्लम होती है, मतलब पेशेंट आर लाइंग डाउन पोजीशन या लाइंग डाउन पोजीशन फॉर अ लॉन्ग पीरियड, तो हाउ मेनी कॉम्प्लिकेशन आर राइजिंग इन टाइम ऑफ पीरियड. ओके, सो आपको वो कॉम्प्लिकेशन फाइंड आउट करना आना चाहिए. ओके, सो इन दैट द फर्स्ट ऑफ ऑल इज स्किन प्रेशर सोन ऑन लेसरेशन. ओके, तो ओके इमोबिलिटी का मतलब होता है द स्टेट इज नॉट मूविंग और द, इसको हम बोलते हैं मोशनलेस activities, ठीक है, emotionless period. Okay, so in that what we have to assess in the patient, so first we will assess the skin. Skin में क्या complication हो सकते हैं, आपके pressure sore हो सकता है, pressure points होते हैं ना हमारे, जैसे हमारा occiput है, हमारा shoulder है, ठीक है, हमारा sacrum है, हमारा buttocks है, ये हमारे जो heel है, ठीक है, जहाँ हम जब lie down position में रहते हैं तो ये यहाँ पे क्या होता है, pressurize होती है हमारी body. ठीक है, तो प्रेशर अगर हम सेम पोजीशन पर लॉन्ग पीरियड तक रहे तो क्या होगा, लेसरेशन होना स्टार्ट हो जाएगा, स्किन निकलना पहले वहां पे क्या होगा, प्रेशर होगा, प्रेशर होने की वजह से क्या होगा, वहां पे ब्लड सप्लाई स्लोली स्लोली क्या होगी, लॉस हो जाएगी, देन जो टिश्यूज सराउंडिंग एरिया के डेड हो जाएंगे और स्किन पील ऑफ होना स्टार्ट हो जाएगा. ठीक है, जिससे क्या हो सकता है, आपको प्रेशर सोर्स हो सकता है. अपने देखा होगा जो अनकॉन्शियस पेशेंट्स होते हैं उन्हें बैड सोर्स होते हैं, प्रेशर सोर्स होते हैं, क्यों, प्रेशर राइज होने की वजह से वो सोर्स होते हैं. ठीक है, इसलिए हम एडवाइस करते हैं व्हेनेवर यू हैव टू डील विद अनकॉन्शियस पेशेंट यू हैव टू चेक द सॉरी चेंज द पेशेंट पोजिशन इज टू ऑनली. ओके, विद द कम्फर्ट डिवाइसेस ओनली, आपको कम्फर्ट डिवाइसेस मीन्स यू हैव टू यूज द पिलो. Okay, now the respiration. So what are the complications in the respiration? Hypostatic pneumonia. Okay, so what is the hypostatic pneumonia? Hypostatic pneumonia ke matlab hota hai when the fluid are collected in the dorsal region of the lungs. Okay, lungs ke dorsal region mein the fluid ka collection hi aata hai, to se bolte hain hypostatic pneumonia. Theek hai, aur isme aapko ho sakta hai ya fir pulmonary congestion bhi kaha jata hai ise. Theek hai, ek pulmonary congestions kyun hoti hai hamari, is because of the lack of movement होने की वजह से stagnation of the blood in the dependent portion of the lung. ठीक है, जो आपका lungs का dependent portion है वहां पे क्या होता है, stagnation होती है, यानी movement नहीं हो पाता है blood का. Dependent portion lung का कौन सा होता है आपका, जो आपका lower part होता है lung का, ठीक है, उसे बोलते हैं lower part of lung. अगर हम रिलेशन करें ग्रेविटी से तो लोअर पार्ट जो लंग का है वो क्या है आपका डिपेंडेंट पोर्शन है. ठीक है, तो डिपेंडेंट पोर्शन में क्या होता है, जो स्टेग्नेशन होती है ब्लड का, स्टेग्नेशन मतलब मूवमेंट लेस जो आता है ब्लड का, जिसकी वजह से क्या होता है पल्मोनरी कंजेशन होती है स्पेशली अनकॉन्शियस पेशेंट को. ठीक है, पल्मोनरी एम्बोलिज्म. नाउ द पल्मोनरी एम्बोलिज्म, ये सारे पल्मोनरी एम्बोलिज्म इज अ blockage of the artery in the lungs by the substance that have moved from the airway in the body through the bloodstream. ठीक है, यानी कि pulmonary embolism का मतलब होता है जबकि मतलब जो हमारी lungs की जो arteries होती है उनमें किसी भी substance के through blockage आ जाते हैं जो क्या करते हैं all over the body में move करता रहता है bloodstream के through. ठीक है, उसे बोलते हैं pulmonary embolism. ओके, चाहे वो एम्बोलिस एयर के थ्रू हो रहा हो या किसी पर्टिकुलर क्लॉट के थ्रू हो रहा हो या फिर फ्लूड इंसर्ट हो गया, कोई भी सब्सटेंस जब लंग्स की आर्टरी में एंटर होता है, यानी कि कोई फ्लूड एंटर हुआ है बॉडी का फ्लूड या फिर कोई एयर एंटर हुआ है या फिर उसमें कोई क्लॉटिंग आ गया है, इसकी वजह से क्या होता है वो क्या हमारे ऑल ओवर द बॉडी में क्या करता है थ्रू आउट मूव करता रहता है ब्लड स्ट्रीम के थ्रू आउट ब्लॉकेज करता है, उसे बोलते हैं हम पल्मोनरी एम्बोलिज्म. ओके, another one is CV complication is cerebral sorry cardiovascular complications. क्या होते हैं आपकी DVT, deep vein thrombosis. ठीक है, deep vein thrombosis क्या होता है आपका, इसमें क्या होता है जो हमारी deep veins होती है ना, जो जनरली हमारी thighs में और lower limbs में presence होती है, ठीक है, उनमें blood clotting हो जाती है. ठीक है, जिसकी वजह से blockage आना start हो जाता है, patient की lower limbs में swelling होती है. okay, then the postural hypotension. postural hypotension का मतलब होता है किसी पर्टिकुलर पोजिशन की वजह से जब क्या होता है हमारा बीपी फॉल होता है. जैसे फॉर एग्जाम्पल आप क्या कर रहे हैं, आपने देखा होगा जनरली जब हम कई टाइम तो बैठे रहते हैं और सडनली हम उठते हैं, ठीक है, सिटिंग पोजिशन से स्टैंडिंग पोजिशन लेते हैं,
तो हमें सडन में क्या होता है, हमें फेंट सा फीलिंग होता है, उसमें क्या होता है हमारा बीपी फॉल होता है, ड्रॉप आउट होता है हमारा बीपी, ठीक है। या फिर हम लाइंग पोजीशन से जब सिटिंग पोजीशन में आते हैं, ठीक है, तो इमीडिएटली क्या होता है हमारा बीपी फॉल आउट होता है, ठीक है। तो पोस्टल हाइपरटेंशन यानी बीपी हमारा ड्रॉप होता है जब हम पोजिशन चेंज करते हैं, पोजिशन चेंज करने की वजह से बीपी हमारा ड्रॉप होता है, तो उसे बोलते हैं पोस्टल हाइपरटेंशन, ठीक है। तो देन द थ्रोम्बो एम्बोलिज्म, थ्रोम्बो एम्बोलिज्म का मतलब होता है कि ब्लड क्लॉट क्या होती है डेवलप होती है, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है ब्लड क्लॉट के थ्रू, जिसकी वजह से क्या होती है प्रॉपरली ब्लड सप्लाई नहीं हो पाती है, सर्कुलेटरी ब्लॉकेज आता है, ठीक है, वेसल्स में, जिसे हम थ्रोम्बो एम्बोलिज्म बोलते हैं। तो ये सारे कॉम्प्लिकेशन किसमें आते हैं आपके कार्डियो वेस्कुलर में, अंडरस्टूड। नाउ द जीआई सिस्टम, जीआई सिस्टम में कौन कौन से कॉम्प्लिकेशन आते हैं, फर्स्ट है आपका पैरालिटिक इलियस, ठीक है। तो पैरालिटिक इलियस का मतलब होता है जबकि जबकि इंटेस्टाइन मसल्स होती हैं उनमें क्या होते हैं पैरालिसिस हो जाती है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होती है ऑब्स्ट्रक्शन होता है इंटेस्टाइन में, ठीक है, उसे हम बोलते हैं पैरालिटिक इलियस। तो जनरली हमारा क्यों होता है, जब क्या होता है हमारा जो इनएक्टिव हो जाता है, जब हमारा फूड पासिस नहीं हो पाता है प्रॉपरली इंटेस्टाइन से, और इंटेस्टाइन हमारी इलेक्टिव फॉर्म आ जाती है, जिसकी वजह या फिर हम कह सकते हैं जब फंक्शनल ब्लॉकिंग हो जाती है इंटेस्टाइन में, ठीक है। तो फंक्शनल ब्लॉकिंग होने की वजह से क्या होती है जो हमारी इंटेस्टाइन होती है उनमें ऑब्स्ट्रक्शन आने स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि जो हमारी इंटेस्टाइन होती है या हमारी जो हाँ इंटेस्टाइन होती है वो क्या होती है प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर पाती, वो इनएक्टिवेट हो जाती है अनकॉन्शियस की कंडीशन में, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं इंटेस्टाइन पैरालिसिस, ठीक है। और ये सिर्फ इलियम की वजह से नहीं होता, इलियम क्या होता है आपका, इलियम होता है आपका अपर मोस्ट पार्ट ऑफ द लार्जेस्ट पार्ट ऑफ हिप बोन, हमारी हिप बोन होती है ना उसका जो लार्जेस्ट अपर मोस्ट पास होता है उसे बोलते हैं इलियम। तो सिर्फ ये इलियम के इनएक्टिवनेस की वजह से नहीं होता, इंटेस्टाइन इनएक्टिवनेस की वजह से इंटेस्टाइन प्रॉपरली फंक्शन नहीं करती है तो भी क्या होता है पैरालिसिस होती है, ठीक है, पैरालिसिस इंटेस्टाइन पैरालिसिस होते हैं। कॉन्स्टिपेशन, कॉन्स्टिपेशन आपको पता होगा हार्डनिंग ऑफ द स्टूल, ठीक है, ये क्यों होता है क्योंकि प्रॉपरली क्या होता है फूड का जो फ्रूट हम दे रहे हैं उसमें, ठीक है, कॉन्स्टिपेशन का एक रीजन है बॉडी में कि जब फ्रूट का एब्जॉर्प्शन बॉडी में बढ़ जाता है, ठीक है, बॉडी में बढ़ता है इंटेस्टाइन में नहीं, ठीक है, इसकी वजह से क्या होता है पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन होता है। डिस्टेंशन, डिस्टेंशन मतलब एब्डोमेन डिस्टेंशन होती है आपकी, ठीक है। नाउ द तो ये सारे जो आपकी कॉम्प्लिकेशन है जीआई में आ सकते हैं। यूरोलॉजिकल, यूरोलॉजी में आप देखोगे यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है पेशेंट को या फिर स्टोन हो सकता है, ठीक है। स्टोन क्या होता है जनरली, हमारा स्टोन हमारे ना कुछ मिनरल्स जो सॉल्ट होते हैं उनका डिपोजिशन होता है किडनी में, अब वो फिल्ट्रेट नहीं हो पाती तो वो एक स्टोन फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। मस्कुलोस्केलेटन, मस्कुलोस्केलेटन में क्या कॉम्प्लिकेशन आती है आपकी, कॉन्ट्रैक्चर, कॉन्ट्रैक्चर का मतलब होता है जबकि मसल जो होती है उसमें स्पाज्म आते हैं और मसल्स क्या होते हैं रिजिड हो जाती हैं आपकी, ठीक है। नेक्स्ट वन है ऑस्टियोपोरोसिस, ठीक है। तो ऑस्टियोपोरोसिस जनरली हमारे क्यों होता है, ऑस्टियोपोरोसिस एक ना बोन डिजीज है, ठीक है, जिसमें क्या होता है जनरली हमारी जो बॉडी होती है ना वो बोन को लूज करना स्टार्ट करती है और वो छोटे छोटे पार्ट में क्या होते हैं लिटिल लिटिल बोन्स बनाती है, मच बहुत ज्यादा बोन क्या करती है वो लूज करती है, स्मॉल स्मॉल बोन बनाती है, ठीक है। इसे हम कहते हैं बोन डेंसिटी, ओके, या फिर हम कह सकते हैं इसे बोन मिनरल डेंसिटी, ठीक है, जिसमें क्या होता है कि जो बोन का जो मिनरल्स होता है बोन टिश्यू में वो क्या होता है डिक्रीज हो जाता है, ठीक है, और ये मोर रिस्क क्रिएट करता है अनकॉन्शियस पेशेंट के फ्रैक्चर होने के, ठीक है। नेक्स्ट होता है डिस्ट्रॉफी, ठीक है, डिस्ट्रॉफी का मतलब होता है जब आपकी ग्रुप ऑफ मसल्स डिसऑर्डर है, ये जनरली क्या होता है ये वीकनेस होने की वजह से या फिर जब के स्केलेटल मसल्स होते हैं उसके ब्रेक डाउन होने की वजह से होता है, ओके, डिस्ट्रॉफी। वीकनेस ऑल ओवर द बॉडी में क्या होती है वीकनेस, क्योंकि आप कोई एक्टिविटी नहीं करोगे या प्रॉपरली फूड नहीं लोगे, आपके इंटरनल जो ऑर्गन्स है वो फुली डिपेंडेंट है, ठीक है, वो प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर पाए, इसके बाद मसल के रिजिड हो गई, में वीकनेस आ गई, ट्रॉफी हो गई, ठीक है, रिजिडिटी आ गई उनमें। ग्रुप ऑफ मसल डिसऑर्डर, देन न्यूरोलॉजिकल, न्यूरोलॉजिकल में क्या आते हैं
फूड ड्रॉप्स होते हैं। फूड ड्रॉप्स क्या होते हैं, एक एक्चुअली फूड ड्रॉप होना एक गेट अबनॉर्मेलिटी, जब पर्सन अपनी ना अपनी बॉडी के बॉडी को बैलेंस नहीं कर पाता है, ठीक है। तो फूड ड्रॉप जनरली क्या होता है, वीकनेस की वजह से या सीएटिक नर्व जब डैमेज हो जाती है, जैसे किसी पेशेंट को पैरालिसिस है, लिम्ब पैरालिसिस है, तो उसकी वजह से फूड ड्रॉप्स होती है। ओके, नेक्स्ट वन इज साइकोलॉजिकल। साइकोलॉजिकल में जनरली पेशेंट को एंजाइटी होती है और डिप्रेशन होता है। जनरली क्या होता है, इमोबिलिटी होने की वजह से पेशेंट में ये कंडीशन राइज होती है, ठीक है। नाउ द मेडिकल मैनेजमेंट, आप पेशेंट को क्या दोगे, मेडिकल मैनेजमेंट हम देते हैं, ठीक है। तो मेडिकल मैनेजमेंट, द गोल ऑफ द मेडिकल मैनेजमेंट आर टू प्रिजर्व ब्रेन फंक्शन एंड प्रिवेंट फर्दर डैमेज, ठीक है। जनरली मेडिकल मैनेजमेंट का मीनिंग क्या होता है कि हम पेशेंट को मेडिकेशन देते हैं दैट कि फर्दर कॉम्प्लिकेशन ना हो, फर्दर डैमेज ना हो, ठीक है। और जो ब्रेन फंक्शन है वो प्रॉपरली रहे, ठीक है। ये सब कुछ क्या डिपेंड करता है हमारे ब्रेन में, ओके। इसके लिए हम क्या करते हैं, पेशेंट को वेंटिलेटर सपोर्ट देते हैं। वेंटिलेटर एक्चुअली क्या करता है, वेंटिलेटर क्या करता है, एक एक बॉडी है जो क्या करता है, जनरली ब्रीथिंग प्रोसेस में हेल्प करता है पेशेंट के, ठीक है। जब क्या होता है, लंग्स फेल हो जाते हैं इनहेल और एक्सहेल करने की प्रोसेस में, तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करते हैं, वेंटिलेटर सपोर्ट देते हैं पेशेंट को उसके ब्रीथिंग को नॉर्मल करने के लिए, ओके। मैनेजमेंट इन दैट वी आल्सो प्रोवाइड द ऑक्सीजन थेरेपी, मैनेजमेंट ऑफ द ब्लड प्रेशर, हम बीपी मॉनिटरिंग करेंगे उसका कंटिन्यूस, आपको देखना अनकॉन्सियस पेशेंट का हमें बीपी मॉनिटरिंग करना होता है, इसलिए हम क्या करते हैं, जो आपको मॉनिटर होता है ना वेंटिलेटर का मॉनिटर, उसमें सब कुछ अवेलेबल होता है, FiO2, CO2, आपका O2, ठीक है। इसके अलावा आपका कार्डिक मॉनिटरिंग लगी हुई होती है, कार्डिक मॉनिटरिंग का बीपी, पल्स, एस्पिरेशन, ठीक है, और ये सब आता है। नाउ द मैनेज ऑफ द फ्लूड बैलेंस, आपको पेशेंट की बॉडी में फ्लूड इलेक्ट्रोलाइट को बैलेंस भी करना है, क्यों, देखो पेशेंट ना क्या अनकॉन्शियस है, तो वो खुद से कुछ नहीं ले सकता, तो आपको उसकी बॉडी का बैलेंस करना है, ठीक है। आपको इसके लिए हमने प्रॉपरली आपको इनटेक आउटपुट चार्टिंग करने हैं, कितना अमाउंट ऑफ बॉडी में आपने फ्लूड इंसर्ट किया है और कितना अमाउंट ऑफ बॉडी से फ्लूड आउट हुआ है, ठीक है। मैनेजमेंट ऑफ सीजर, अगर पेशेंट को एपिलेप्सी हो रही है या सीजर कन्वर्जन, एपिलेप्सी बोलते हैं, सीजर्स को बोलते हैं कन्वर्जन बोलते हैं, ठीक है। तो पेशेंट को सीजर्स आ रहे हैं तो आपको एंटी एपिलेप्टिक ड्रग्स देनी है, सेडेटिव्स देना है और पैरालिटिक एजेंट्स देना है, ठीक है। पैरालिटिक एजेंट्स का मतलब होता है मसल रिलैक्सेंस देना है, पैरालाइज नहीं करना पेशेंट को, मसल रिलैक्सेशन देना, अंडरस्टूड। नाउ द ट्रीटिंग द इंक्रीज आईसी, अगर पेशेंट का इंट्राक्रैनियल प्रेशर इंक्रीज हुआ है, ठीक है, तो आपका जो आईसीपी होता है वो इंक्रीज क्यों होता है, इंक्रीज द इंट्राक्रैनियल प्रेशर जनरली क्यों होता है, हमारे आपके जो ब्रेन में जो प्रेशर इंक्रीज हो जाता है, ठीक है, जब प्रॉपरली ब्लड सप्लाई नहीं हो पा रही है, तो क्या होता है, प्रेशर इंक्रीज होता है ब्रेन में, इसकी वजह से आईसीपी इंक्रीज होता है, तो जिसके लिए क्या करते हैं, आईसीपी इंक्रीज होता है, फ्लूड मींस एनलार्ज होता है, जिसके लिए हम क्या करते हैं, मैनिडॉल देते हैं, कॉर्टिकोस्टेरॉइड देते हैं। मैनिडॉल क्या करता है, एज अ ऑस्मोटिक डायूरेसिस का वर्क करता है, डायूरेसिस का मतलब होता है बॉडी से जो हमारा एक्सेस फ्लूड होता है उसे आउट करता है, ठीक है। जो और कॉर्टिकोस्टेरॉइड करते हैं एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग्स है, ओके। Now the management of the temporary inflammation of the joint body में inflammation process होगी, उसको reduce करना, okay? Management of the temperature regulation, ठीक है, तो temperature regulation का patient को fever आ रहा है तो आप ice pack दोगे, tablet sponging कर सकते हो, antibiotic drugs जैसे PCM दे सकते हो, या फिर non-steroid anti-inflammatory disease drugs दे सकते हो आप, जैसे for example aspirin, अगर MI का जो पेशेंट एस्पिरिन का एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल, सॉरी NSAID का अच्छा एग्जाम्पल है, एक ड्रग्स आती है योर फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स में, आपको डिटेल नहीं बता दी, एक ड्रग्स है आपकी एस्पिरिन, ठीक है, जिसमें NSAID के ना 3 मेन यूजेस होते हैं, ठीक है, नॉन स्टेरॉयड एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग्स के, जो फर्स्ट होता है ये बॉडी में इंफ्लेमेशन को प्रिवेंट करता है, ठीक है, सेकेंड ये पेन को रिड्यूस करता है, थर्ड ये करता है एंटीपायरेटिक वर्क करता है, यानी फीवर को भी रिड्यूस करता है, ठीक है। Now the management of the elimination. अगर patient को properly bowel movement नहीं हो पा रहा है तो आप क्या करोगे, patient को laxative दोगे, ठीक है। Laxative जैसे हम unconscious patient को suppose tree देते हैं, bidectum या फिर enema देते हैं patient को, क्योंकि stool pass नहीं कर पाता, it may be कि body में water का absorption बढ़ गया है, ठीक है, जैसे पेशेंट का आईसीडी बढ़ गया या फिर सेरेब्रल एडिमा हो गया या फिर बॉडी में फ्लूड का कलेक्शन हो गया, बॉडी में वो इंटेस्टाइन में नहीं हो सकता, पेशेंट का हार्ड स्टूल होने की वजह से
स्कूल पास नहीं हो पा रहा, तो ऐसी कंडीशन में पेशेंट को एग्जेक्टेड देते हैं। तो ये सारी चीजें आपको असेस करनी होती है पेशेंट की, कि पेशेंट ने 1 डे में स्टूल पास किया है या नहीं किया है, पेशेंट का फ्लूइड इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस है या नहीं है, पेशेंट का टीपीआर बैलेंस है या नहीं है, मेंटेन है या नहीं है, टेम्परेचर मेंटेन है या नहीं है। नाउ द मैनेजमेंट ऑफ द न्यूट्रिशन, टोटल पैरेंटल न्यूट्रिशन, एक आधा टोटल पैरेंटल न्यूट्रिशन। जो कौन से पेशेंट्स होते हैं ना, जो फॉर एग्जाम्पल इंटेस्टाइन ऑब्स्ट्रक्शन का पेशेंट है, डाइजेस्ट नहीं हो पा रहा प्रॉपरली, फूड आप एनजी के थ्रू पेशेंट को दे रहे हो, जब तक कि या फिर किसी को जेजनोस्टमी हुआ है या कोई भी ऐसे सर्जरी प्रोसीजर हुआ है जिसकी वजह से पेशेंट को अभी हम नहीं दे सकते हैं, तो वो टोटल पैरेंटल न्यूट्रिशन देते हैं। या फिर किसी पेशेंट की वीकनेस को रिड्यूस करने के लिए, उसका वेट को प्रॉपरली मेंटेन करने के लिए, न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी को प्रिवेंट करने के लिए टोटल पैरेंटल न्यूट्रिशन देते हैं। ये क्या होता है, एक फ्लू जैसे फ्लू आता है ना आपके NSRL आता है, वो एक बॉटल में आता है 500 ml में, ऐसे ये क्या होता है 1500 ml, 2000 या फिर 1200 ml का एक बड़ा सा पैकेज होता है। ठीक है, जैसे आपका ब्लड का पैकेज होता है ना, ऐसे इसका बड़ा सा पैकेज होता है। ठीक है, इसमें कंप्लीट न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं, जो कि हमारे सारे इलेक्ट्रोलाइट्स न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं जो हमारी बॉडी को नीडेड होते हैं। ठीक है, और इसे हम क्या कहते हैं, पेटेंसी में चलाते हैं। पेटेंसी का मतलब होता है जो चीज क्या होती है, कॉन्टिन्यू रहती है। ठीक है, अनऑब्स्ट्रक्टेड चीज रहती है, जो ओपन रहती है अनऑब्स्ट्रक्टेड रहती है, तो कॉन्टिन्यू चलता है ये फ्लू। ठीक है, और स्लोली चलता है। ठीक है, नाउ द आरटी फीडिंग, राइज टू फीडिंग, अगर पेशेंट का प्रॉपर डाइजेशन हो रहा है, कोई भी उसकी सर्जरी नहीं हुई है जिसमें कि जैसे फॉर एग्जाम्पल उसकी कोलेस्ट्रोमी नहीं हो रखी है या जेजनोस्टमी नहीं हो रखी है अभी स्टार्टिंग में, या फिर उसकी ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है, ठीक है, तो आप राइज टू फीडिंग दे सकते हो उसे। इवन कोलेस्ट्रोमी जेजनोस्टमी भी आप राइज टू फीडिंग देते हो, लेकिन अगर कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है, इंटेस्टाइन ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है, पेशेंट को इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो रही है, तो आप नहीं लोगे, फिर आप टोटल पैरेंटल न्यूट्रिशन देते हो। ठीक है, फ्लूड से देते हो। Then the DVTT, pain thrombosis prophylaxis, यानी कि आप deep pain thrombosis से prevent करने के लिए medicine patient को देते हो। Deep pain thrombosis में क्या होता है, जो deep pains होती है हमारी thigh और special lower limbs की और over the body में भी होती है हमारे, तो वो क्या उसमें क्या होती है, thrombus formation हो जाती है। ठीक है, inactiveness और weakness और immobility होने की वजह से, तो इस condition में patient को ऐसे drugs देते हैं जिससे clot क्या dissolve हो जाए। ठीक है, now the nursing management of unconscious patients, so being a nurse but kind of care you have to provide in an emergency time. Okay, so agar patient emergency mein aaya hai aisa, to apan kya karte hain, hum abc maintain karte hain, airway breathing circulation maintain karenge, to obstruction hai to reduce karenge, abg hum send karte hain, is arterial blood gas na aapko bata diya hai ki generally hum bank saturation rate dekhne ke liye o2 and co2 ka kitna exchange ho raha hai, कितनी बॉडी से CO2 आउट हो रही है, O2 इन हो रही है, लंग्स की जो कैपेसिटी है या लंग्स फंक्शन नॉर्मल है देखने के लिए करते हैं। यूज एन ओरल आर्टिफिशियल एयरवे टू मेंटेन द पेटेंसी, हम एक आर्टिफिशियल एयरवे यूज करते हैं पेटेंसी को मेंटेन करने के लिए। ठीक है, एयरवे लगाते हैं माउथ में, जिस हम पेशेंट क्या करते हैं, इंट्यूबेट करते हैं ना पेशेंट को, जो अनकॉन्शियस पेशेंट उनके माउथ में देखना है, एक ट्यूब लगा हुआ होता है और उनका एयरवे लगा होता है, जिससे क्या होता है वो ब्रीथ करते हैं। ठीक है, ट्रिकोस्टोमी है, एंडोट्रेकियल इंक्यूबेशन हम करते हैं पेशेंट को, एंडोट्रेकियल इंक्यूबेशन करते हैं। ठीक है, या फिर हम ट्रिकोस्टोमी के थ्रू इंक्यूबेशन करते हैं। ठीक है, ईडी ट्यूब एंडोट्रेकियल दोनों एक ही होती है। मैकेनिकल वेंटिलेशन में भी नेसेसरी, और उसके अलावा साथ हम पेशेंट को मैकेनिकल वेंटिलेशन देते हैं, यानी एक मशीन होती है वेंटिलेशन मशीन, जो करती है पेशेंट के ब्रीथिंग यानी लंग्स की जो जो फंक्शन होती है उसे मेंटेन करती है, क्योंकि पेशेंट क्या मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं, प्रिवेंटिंग एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन। और इसके अलावा आप क्या करोगे, एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन को प्रिवेंट करोगे, एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन को प्रिवेंट कैसे करोगे, कोई भी अगर ऑब्स्ट्रक्शन है या फॉरेन बॉडी हो से आउट करोगे पेशेंट का, प्रॉपरली माउथ सक्शन करोगे, नोज सक्शन करोगे, तो ये क्या है आपके इमरजेंसी सिचुएशन में आपकी वर्क है। ठीक है, ओरोनेजल फैरेंजियल सक्शन इक्विपमेंट में भी नेसेसरी टू एस्पिरेट सक्शनिंग। ठीक है, तो जब भी आप किसी पेशेंट को, अनकॉन्शियस पेशेंट को उसके यूनिट में रखते हो, तो हमेशा जाना चाहिए हर एक पेशेंट का सेपरेट सक्शन होना चाहिए। आप पे आपको ओरल सक्शन के लिए अलग सक्शन ट्यूब होती है और नेजल सक्शन के लिए अलग सक्शन ट्यूब होती है। हम सक्शन क्यों करते हैं, जो भी कंजेशन है जिसकी वजह से कहते हैं एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन हो रही है, उसको रिड्यूस करने के लिए। ठीक है, ऑपरेशन ताकि एस्पिरेट ना करे वो चीजें। द फेशियल पाल्सी, अगर किसी पेशेंट को हेमी पाल्सी या फेशियल पाल्सी है, ठीक है, पैरालिसिस हुआ है फेशियल मसल्स में, तो उस पार्ट को हमेशा हम अपर रखते हैं, उसे हम प्रेशराइज नहीं करते। ठीक है, अगर किसी पेशेंट का डेंचर्स है जैसे नकली दांत वगैरह है, तब हम रिमूव कर देंगे, अदरवाइज एस्पिरेशन होने के चांसेस होते हैं।
इवन तो फॉरेन बॉडी अगर फॉरेन पार्टिकल हमारी बॉडी में है तो हम रिमूव करते हैं. नेजल और ओरल केयर टू बी प्रोवाइड की फॉर द हेयर वे प्री एक्युमुलेटेड सीक्रेशन डिफेक्ट. तो नेजल और ओरल केयर आपको करनी है. ओरल केयर हम जनरली पेशेंट्स होते हैं उन्हें थ्राइस अ डे करते हैं, ठीक है. नेजल में क्या होता है, नेजल सक्शनिंग करते हैं, ऑब्स्ट्रक्शन क्लियर करते हैं. पेशेंट क्या करते हैं, लॉजिकल साइन हम क्या करते हैं, मॉनिटरिंग करते रहेंगे बीच बीच में. जैसे फॉर एग्जाम्पल पेशेंट अनकॉन्शियस कंडीशन में चला गया तो आप क्या करना है, आपको डे में टू टाइम उसके रिफ्लेक्सेस चेक करने हैं और पर डे उसका न्यूरोलॉजिकल असेसमेंट करना है कि पेशेंट में कितना इंप्रूवमेंट आया है. कुछ हम पेशेंट देखे होंगे उन्हें बहुत जल्दी इंप्रूवमेंट आता है, पेशेंट 1 वीक में ही क्या होता है रिकवर हो जाता है कॉन्सल्टेंसी कंडीशन में. और कुछ पेशेंट्स होते हैं जो 3 मंथ 4 मंथ तक बेड में ही रहते हैं. तो आप कैसे देखोगे, कैसे चेक करोगे कि उनमें प्रोग्नोसिस क्या है, जो भी आपके एडवाइड करो बाय द एग्जामिनेशन, ये फिजिकल एग्जामिनेशन यू हैव टू कंडक्ट एज वेल एज द न्यूरोलॉजिकल एग्जामिनेशन यू हैव टू कंडक्ट. As well as we have to send a diagnostic evaluation to the laboratory to find out the actual functioning in the internal organ. Okay. Now the ineffective cerebral tissue perfusion. Okay. So ineffective cerebral tissue perfusion में क्या होता है, आपका आपकी जो ऑक्सीजन होती है वो बॉडी में डिक्रीज जाती है, जिसकी वजह से क्या होती है आपके जबकि नर्वस टिश्यूज होते हैं वो कोलैप्स हो जाते हैं, क्योंकि फेल हो जाते हैं टिश्यू नरिस होने के लिए, क्योंकि उनमें क्या होता है प्रॉपरली ऑक्सीजन सप्लाई नहीं हो पाती है. तो ऐसी कंडीशन में पीसिंग का क्या असर करोगे, अगर इन्फेक्टिव सेरेब्रल टिश्यू परफ्यूजन हुआ है, यानी कि अगर क्या हो गया पेशेंट को ऑक्सीजन सप्लाई डिक्रीज हो गई है जिसकी वजह से अगर टिश्यू परफ्यूजन हुआ है, फेल हो गया है, जो नरिशिंग टिश्यू है वो कोलैप्स हो जाते हैं, ठीक है. सो आप पेशेंट का जी से ग्लासोकोमा स्केल चेक करोगे, जिसमें आपको बताया 3 रिस्पॉन्स चेक करते हैं, आई रिस्पॉन्स, वर्बल रिस्पॉन्स, मोटर रिस्पॉन्स, ठीक है. इसके अलावा आपका SpO2 सैचुरेशन रेट, SpO2 क्या होता है आपको इसको बोलते हैं ऑक्सीजन सैचुरेशन रेट, यानी कि ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल कितना है, ठीक है. जनरली हम इसे ना परसेंटेज से देखते हैं, 90 से बिलो अब नॉर्मल है, 90 से ऊपर नॉर्मल है, 100 इज गुड. ओके, ABG आरटीडी ब्लड गैस हम सेंड करते हैं देखने की ब्लड में O2 CO2 का लेवल कैसा है, ठीक है. मॉनिटर द वाइटल साइन ऑफ द पेशेंट का वाइटल साइन हम मॉनिटर करेंगे और टेम्परेचर देखेंगे बड़ा है या नहीं है, ठीक है. हेड एलिवेट हमेशा हम क्या करते हैं, जो पेशेंट होता है जो अनकॉन्शियस पेशेंट होता है उसको हम 30 डिग्री एलिवेट करके रखते हैं, सो दैट की जो वीनस ड्रेनेज है, ठीक है, वो क्या हो सके प्रॉपरली हो सके, ठीक है. वीनस ड्रेनेज और फैसिलिटेटेड हो सके. वीनस ड्रेनेज का मतलब होता है आपका जो आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, यानी कि टिश्यू से जो टिश्यू में ऑक्सीजन कह सकते हैं जो राइट एट्रियम में हमारा ब्लड जा रहा है, ठीक है. हमारे टिश्यू से जो डिऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या रहता है, वेन्स का मतलब होता है वेन्स जो वेसल्स होती हैं उसके थ्रू क्या होता है जो हमारी टिश्यू और जो हमारी बॉडी टिश्यूज होते हैं उनसे डिऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है राइट एट्रियम में, ठीक है. और हमारा जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो पल्मोनरी सर्कुलेशन के थ्रू जाता है लेफ्ट एट्रियम में, लेफ्ट एट्रियम से हार्ट में और थ्रू ऑल ओवर द बॉडी में सप्लाई होता है, ठीक है. जो वीनस ड्रेनेज हो रहा है यानी टिश्यूज के डिऑक्सीनेट का ब्लड राइट एट्रियम में जा रहा है तब उसका प्यूरिफिकेशन हो रही है, ठीक है. और जो आपका जो पल्मोनरी सर्कुलेशन में जो ब्लड लेफ्ट एट्रियम में जा रहा है, ठीक है, वो ड्रेनेज क्या होना चाहिए, प्रॉपर होना चाहिए. रिड्यूस द एजिटेशन यानी कि सेडेशन को रिड्यूस करना है हमें, रिड्यूस द सेरेब्रल एडिमा, सेरेब्रल एडिमा को रिड्यूस करना है, जिसके लिए हम पेशेंट को डायुरेटिक्स देते हैं, कॉर्टिकोस्टेरॉइड देते हैं, ये दोनों क्या करते हैं बॉडी से फ्लूइड का फ्लूइड को रिलीज करते हैं, ठीक है, आउट करते हैं एक्सेस अमाउंट ऑफ फ्लूइड को. जनरली पीक विद इन जनरली जो आपका ये एडिमा होता है परफ्यूजन एडिमा जो होता है वो 72 आवर्स में रहता है ट्रॉमा के बाद, उसके बाद ग्रेजुअली धीरे धीरे सबसाइड होना स्टार्ट हो जाते हैं. ओके, नाउ द टॉप जनरली अगर पेशेंट अनकॉन्शियस बीइंग है स्टूडेंट तो भी आप उन्हें सॉफ्टली बात करोगे, काइंडली बात करोगे एंड टचली बाइट करोगे, ठीक है. एंड एडमिनिस्टर द लैक्सेटिव एंटी एमेटिक एज ऑर्डर्ड. आप जो भी अगर लैक्सेटिव या कोई भी मेडिसिन प्रिस्क्राइब की गई है पेशेंट के लिए तो उसको टाइम टू टाइम अकॉर्डिंग टू द ऑर्डर वी हैव टू प्रिस्क्राइब. मैनेज द टेम्परेचर विद एंटीपायरेटिक एंड द कूलिंग मेजरमेंट. ठीक है, आपको करना है अगर पेशेंट को फीवर है तो एंटीपायरेटिक जैसे नहीं है, ठीक है. और आपको
कूलिंग मेजर में जैसे टैपेटी स्पंजिंग करना है, कूल स्पंजिंग करनी है, प्रिवेंट द सीजर विद ऑर्डर, प्रिवेंट द सीजर्स विद ऑर्डर डायलेटिंग. ठीक है, तो डायलेटिंग क्या है, एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है. तो पेशेंट को सीजर्स या एपिलेप्सी आ रहे हैं तो आप डायलेटिंग पेशेंट को दोगे. एडमिशन द मैनिडॉल, आप पेशेंट को मैनिडॉल देते हो. मैनिडॉल इज अ डायुरेटिक, 20 to 50 gram IV bolus. तो आप पेशेंट को मैनिटॉल दोगे 20 to 50 gram. ओके, नेक्स्ट द रिस्क फॉर द इंक्रीज आईसीपी. अगर पेशेंट का आईसीपी बड़ा हुआ है तो पेशेंट का जो हेड एंड है उसे 30 degree एलिवेट करना है ताकि वीनस क्या तो वीनस ड्रेनेज जो है प्रॉपर वीनस ड्रेनेज जो है फैसिलिटेट रहे और प्रिवेंट हो सके एस्पिरेशन से. और आपको ये करना है ऑक्सीजन करने से पहले प्रॉपरली सक्शन, सक्शन करने से पहले सॉरी आपको क्या करना है पेशेंट को प्री ऑक्सीजनेट करना है सो दैट की जो आप उसका सक्शन करोगे, हम सक्शन करते हैं ना पेशेंट का तो हम उस टाइम क्या करते हैं ऑक्सीजन को डिटैच करते हैं, हटा देते हैं. तो जब आप हटाओगे तो ऐसा नहीं हो कि पेशेंट क्या होगा उसका जो ऑक्सीजन लेवल है बॉडी में वो एकदम डिक्रीज हो गया. इसलिए पेशेंट क्या करते हैं फॉर एग्जाम्पल अगर पेशेंट का ऑक्सीजन जो है 80% चल रहा है तो आप 100% में करोगे, ज्यादा ऑक्सीजन बॉडी में दोगे, उसके बाद आप हटाओगे, फिर सक्शन करोगे, फिर आपको सक्शन क्या करते हैं विद इन अ 5 minutes 3 to 5 minutes वो सक्शन कंप्लीट करना सो दैट कि पेशेंट को प्रॉब्लम सॉरी each passage of the catheter limit to 10 seconds with the appropriate sedation limit to the resin ICP. Okay? Okay. So within 5 to generally हमें तो it will take less time to suction. तो within 2 to 3 minutes हमें करना है suction. ठीक है? और अगर हम both को include करते हैं nasal और oral को तो within 3 to 5 minutes we have to complete this suction. So like patient को क्या होगा? जो ऑक्सीजन है वो डिक्रीज ना, क्योंकि ऑक्सीजन का डिक्रीज होगा तो पेशेंट का ऑटोमेटिकली इंटरनल प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा. ठीक है, इंसर्ट ऑफ द ओरल एयरवे टू सक्शन सिचुएशन. आप ये करते हो पेशेंट का इंसर्ट करते हो ओरल एयरवे सक्शन करने के लिए. ठीक है, सक्शन क्यों करते हैं, जो हमारे जो हमारे लंग्स में जो सिक्रीशंस है जो कंजेशंस है उनको रिड्यूस करने के, सो दैट की जो लंग्स के जो प्रोसेस अगर लंग्स का आपका 30% या 40% या 50% वर्क कर रहा है तो उसको कोई ऑब्स्ट्रक्शन ना हो. एज अ फ्लूड इनटेक इज रिस्ट्रिक्टेड, फ्लूड क्या होता है अगर आईसीपी इंक्रीज है तो फ्लूड नहीं होना, फ्लूड ज्यादा पेशेंट को नहीं देना, ग्लूकोज भी अवॉइड करना है, इससे क्या होगा आईसीपी इंक्रीज हो जाएगा. ठीक है, आईसीपी इज अ इंटरक्रेनियल प्रेशर. नाउ सो व्हाट इज द रूटीन नर्सिंग केयर फॉर द अनकॉन्शियस पेशेंट. ओके, सो क्या करना है फर्स्ट फ्लूड एंड इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस करना, जिसके लिए आपको इनपुट आउटपुट चार्टिंग करनी. इनपुट मतलब पेशेंट ने क्या क्या लिया, कब क्या आपको पेशेंट ने आपने पेशेंट को क्या क्या दिया है. फॉर एग्जाम्पल कितना फ्लूड इंसर्ट किया है आपने, कितना उसको आरटी फीड दिया है, कितना आपको पैरेंटल फीड दिया, कितना पेशेंट ने बाउल और ब्लैडर के थ्रू एलिमिनेट किया है वो मेंटेन करना है. असेस द डॉक्यूमेंट द सिम्टम दैट मे इंडिकेट द फ्लूड वॉल्यूम ओवरलोड और डेफिसिट. ठीक है, तो आपको ऐसे सिम्टम्स असेस करने हैं जिससे आप फाइंड आउट कर सको कि पेशेंट को कहीं ओवरलोडिंग तो नहीं हो गई या फिर डेफिसिट तो नहीं हो गई. जैसे फॉर एग्जाम्पल पेशेंट का क्या है आईसीपी इंक्रीज हो गया, दैट मीन फ्लूड क्या है ओवरलोडिंग हो गई है. ठीक है, या फिर जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने इनपुट आउटपुट चार्टिंग किया है और चार्टिंग करने के बाद आपने लिखा कि जो जितना आपने पेशेंट को इंसर्ट किया था उससे ज्यादा पेशेंट की बॉडी से आउट हो गया, तो क्या अगर फ्लूड वो डेफिसिट हो गया है. ठीक है, डायूरेटिक मे बी प्रिस्क्राइब टू करेक्ट द फूड ओवरलोड एंड रिड्यूस द एडिमा. आप डायूरेटिक तब दोगे पेशेंट को, डायूरेटिक का काम होता है बॉडी में एक्स्ट्रा फ्लूड को एलिमिनेट करना. ठीक है, तो आप तब दोगे जब पेशेंट की बॉडी में फ्लूड का ओवरलोडिंग होगा. ठीक है, चाहे वो आपके सेलिब्रिटी माँ है, आपका आईसीबी है, बॉडी का फ्लूड इंक्रीज हुआ है. ठीक है, ओवर हाइड्रेशन द इंटरमिनस फ्लूड विद द ग्लूकोज आर द ऑलवेज अवॉइडेड. ओवर हाइड्रेट नहीं करना पेशेंट को, उसको ज्यादा ग्लूकोज नहीं देना, नहीं तो उससे क्या होगा पेशेंट का सेरेब्रल एडिमा हो सकता है, उसका आईसीबी इंक्रीज हो सकता है. ठीक है, स्पेशली कोमा पेशेंट का. ठीक है, इसके अलावा स्किन इंटीग्रिटी. स्किन इंटीग्रिटी मैंने आपको बताया था कि पेशेंट का सेम पोजीशन में रहे तो क्या हो सकता है, बेड सोर हो सकते हैं. तो बेड सोर से प्रिवेंट करने का क्या करना है, पेशेंट का पर्सनलाइजिंग मेंटेन करना है, उसका डेली क्लॉथिंग चेक चेंज करना है, उसका बेड चेंज होना चाहिए, रिंकल फ्री बेड होना चाहिए. यू हैव टू चेंज द पोजीशन टू द पेशेंट इन ईच डुअली विद द कंफर्ट डिवाइसेस लाइक पिलो. ओके, पेशेंट का स्किन केयर है, केयर नेल केयर और द पर्सनलाइज्ड को मेंटेन करना है.
फ्रीक्वेंट बैक शुड बी गिवन. आपको बैक केयर देनी है, बैक मसाज देनी पेशेंट को, सो दैट कॉज द सर्कुलेशन है वो स्टिमुलेट हो जाए. ठीक है, कम्फर्ट डिवाइसेस आपको यूज करना है. कम्फर्ट डिवाइस बहुत सारे होते हैं बच्चों, जैसे आपको पिलो यूज करते हो, आप सैंड बैग्स यूज करते हो, या फिर आप वाटर मैटर यूज करते हो बेड्स को प्रिवेंट करने के लिए, एयर मैटर यूज करते हो, या फिर एयर बैग्स यूज करते हो, एयर कुशन यूज करते हो. पोजिशन शुड बी चेंज, टू वाली पोजिशन चेंज करनी है. स्पेशली मैटर्स, स्पेशल मैटर्स ने आपको बता दिया, जैसे एयर मैटर्स, मैटर्स जो होते हैं उसमें एयर फील करते हैं पेशेंट होते हैं, जिससे क्या होता है पेशेंट को बेड सोर्स नहीं होते. ठीक है, या फिर वाटर में मैटर्स, वाटर मैटर जो होते हैं उनमें वाटर फील करते हैं. ठीक है, पेशेंट को जिससे क्या होता है कम्फर्ट रहता है. ठीक है, एडिक्वेट न्यूट्रिशन देना है, फ्लूइड इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस करना है. पेशेंट के न्यूट्रिशन लेवल को बैलेंस करना आपका काम है, पेशेंट के फ्लूइड इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस करना आपका काम है. पेशेंट नेम्स शुड बी केप्ट ट्रिम्ड, पेशेंट के जो नेम है वो ट्रिम्ड होने चाहिए. द कॉर्निया शुड, पेशेंट के जो कॉर्निया होती है ना वो आपका हमेशा उससे मॉनिटर रखोगे. ठीक है, इसके अलावा पेशेंट की जो आईज होती है वो आईज सील आप क्लोज कर दोगे, सो दैट क्योंकि पेशेंट तो किसी भी पर्टिकुलर मीन्स लाइट के लिए कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है, तो उसे आईज से उससे मीन्स प्रॉब्लम्स ना हो. ठीक है, ऑपरेशंस ना हो या इरिटेशन ना हो कॉर्निया में, इसलिए हम आई क्या करते हैं क्लोज कर देते हैं. ठीक है, इससे आपने एडहेसिव टेप या से एडहेसिव टेप से एनालाइज करते हैं. ठीक है, इंस्पेक्ट द ओरल कैविटी, ओरल कैविटी को इंस्पेक्ट करना और थ्राइस अ डे ओरल केयर देना पेशेंट को. ठीक है, कीप द लिप्स कोटेड विद द वाटर सॉल्युबल लुब्रिकेंट टू प्रिवेंट द एंकस्ट्री फ्रॉम ड्राइंग. लिपो क्या करना है आपको, ड्राई नहीं रखना, उस पर लुब्रिकेंट अप्लाई करना है, इंस्पेक्ट करना है पेशेंट को, पैरालिसिस चेक करने के लिए नोजिकल रिफ्लेक्सेस के चेक करने, फ्रीक्वेंटली ओरल हाइजीन देना फोर आवरली, नेजल पैसेज जो है उसको क्या करना आपको क्लीन करना है, कॉटन ट्रिप एप्लीकेटर से क्लीन करना है जो भी वैक्सेस हो रिमूव करना है, प्रॉपर पोजिशन देना है, पिलो के साथ मेंटेन करना है, शोल्डर जो होने चाहिए वो प्रॉपर एलिवेटेड होनी चाहिए, अपर आर्म पोजिशन देनी है क्योंकि 30 डिग्री में उसको मेंटेन करना है. ठीक है, आपको लेग सपोर्ट देना है पेशेंट को, किससे सारे लेग सपोर्ट दोगे, पीलो से दोगे. ठीक है, कोई भी ऐसा हार्ड सरफेस पेशेंट के ना स्किन में नहीं होना चाहिए, अदरवाइज क्या हो सकता है उससे लेसरेशन हो सकती है, सोर हो सकता है. पेशेंट की पोजीशन चेंज करनी टू वाली, पेशेंट को किसी भी इंजुरी से प्रिवेंट करना, जैसे फॉल फ्रॉम बैक, तो इसलिए साइड वेज आपको अप करनी है. ठीक है, पेशेंट को करेक्ट पोजिशन देनी है, जब भी आप पेशेंट को राइट फीडिंग दे रहे हैं 45 डिग्री पे आप रखोगे पेशेंट को, तब जाके फीडिंग दोगे. ठीक है, फीडिंग देने के 20 मिनट तक सेम पोजीशन आपको रखनी है. पेशेंट को जनरली आपको 30 डिग्री पे रखना है, स्पेशली उसका आईसीपी इंक्रीज है और वीनस ड्रेनेज को फैसिलिटेट करने के लिए. ठीक है, पेशेंट को जब भी आप कोई भी वर्क करते हो, ठीक है, तो उसके लिए अकॉर्डिंग टू द प्रोसीजर आपको पेशेंट को पोजिशन प्रोवाइड करनी है. ओके, नाउ द सेल्फ केयर डेफिसिट, अटेंडिंग टू हाइजीन नीड ऑफ द अनकॉन्शियस. पेशेंट शुड नेवर बिकम अ रिचुअलिस्ट एंड द डिस्पाइट द पेशेंट परसीव्ड लैक ऑफ अवेयरनेस डिग्निटी शुड नॉट बी कंप्राइज्ड टू इन्वॉल्विंग द फैमिली इन अ सेल्फ केयर नीड. आपने देखा होगा हॉस्पिटल्स में भी हम जो उसके अटेंडेंस होते हैं पेशेंट्स के, हम उन्हें क्या करते हैं, उन्हें एजुकेट करते हैं, उन्हें ट्रीट करते हैं, पेशेंट की कंडीशन बताते हैं, उनको जो भी हम लोग केयर करते हैं उसमें इन्वॉल्व करते हैं, ताकि जब पेशेंट रिकवरी कर रहा हो उसकी होम केयर हो. कई बार क्या होता है पेशेंट रिकवर तो हो जाता है लेकिन वो कुछ कर नहीं पाता, वो सेल्फ केयर डेफिसिट होता है, तो ऐसी कंडीशन में हम पेशेंट की फैमिली को टीच करते हैं कि हाउ दे विल डू द केयर ऑफ द पेशेंट. ओके, देन फिंगर नेल्स एंड टोनेल्स आल्सो नीड टू बी असेस्ड. आपको फिंगर नेल्स और टोनेल्स असेस करते हैं किसके लिए, सर्कुलेशन के लिए. ठीक है, क्रोनिक इलनेस जैसे डायबिटिक है तो ऐसे पेशेंट को मोर अटेंशन देनी है, आपको देखना है ग्लूकोज बहुत ज्यादा या कम नहीं होना चाहिए, ग्लूकोज मेंटेन करना, मिनिमाइज द टू नर्सेस शुड बी द, जब भी आप बात दे रहे हो पेशेंट कौन से पेशेंट को तो टू नर्सेस वहाँ पे होनी चाहिए, सो दैट की आप क्या सके एक तो एयर में कोई ब्लॉकेज ना आ सके. ठीक है, सब प्रॉपरली पोजिशन दे सके, ठीक है, कोई कॉम्प्लिकेशन ना हो. तो प्रॉपर असेसमेंट करना है स्किन कंडीशन को, जब भी आप उसे बात दे रहे हो तो उसके होल बॉडी असेसमेंट करनी है, कहीं कोई सोप तो नहीं है बॉडी कलर में, कोई चेंजेस तो नहीं है, कोई मोल तो नहीं हो रहे, कोई इचिंग तो नहीं हो रही, डिस्कलरेशन ऑफ स्किन तो नहीं हो रहा, बॉडी स्वेल तो नहीं है कहीं से, परफॉर्मेशन तो नहीं, ऑल दिस थिंग यू हैव टू असेस. ओके, हेयर केयर शुड नॉट बी नेग्लेक्टेड. आपको ऐसा नहीं बॉडी आपने क्लीन कर दिया हेयर केयर नहीं किया, यू शुड डू द हेयर केयर ऑफ द पेशेंट. ओके, now the oral hygiene actually the depend upon the hospital policy,
but they applied for the oral hygiene. For example, someone applied the chlorhexidine, someone applied the betadine, someone applied the only the mouth solutions. So it depends upon the policy ki kis solutions unhone aapko oral care ke liye allow kiya. The whole oral care four time karni. Airway aapko clean rakhna hai, oral suctioning karni hai, nasal suctioning karni hai, oral clean karna hai aapko. ठीक है, एंडोट्रेकियल ट्यूब जो होती है पेशेंट की उसे फिक्स प्रॉपरली करना है, उसकी भी हम क्लीनिंग करते हैं और एंडोट्रेकियल केयर होती है. ठीक है, वो केयर करनी है आपको. आपको जो सक्शन आप कर रहे हो ना ओरल्स के या नेजल के, उस सक्शन को आपको क्या करना है, टाइम 3 डेज में चेंज करना है. आपको डेट मेंशन करनी है जब भी आप सक्शन यूज करते हो या पेशेंट को सक्शन करते हो, तो आपको कि आज आपने सक्शन यूज किया है, आज आपने न्यू सक्शन निकाला, उसके ऊपर डेट लिया, 3 डेज हो गए, देन अनदर जो भी पर्सन आएगा वो 3 डेज बाद चेंज कर देगा. मिनिमम 4 आवर की ओरल केयर होनी चाहिए सो दैट कि पेशेंट के जो इन्फेक्शन प्रिवेंट हो सके. ऑल्सो नॉट टू डैमेज द जिंजिवा बाय यूजिंग द एक्सेसिव फोर्स. ठीक है, तो आपको एक्सेसिव फोर्स नहीं करना पेशेंट को, जैसे क्योंकि अनकॉन्स्टिपेशन जो होता है ना वो कई बार बाइट कर लेते हैं, तो भी आप बॉस पेसर्स या आर्टी फोर्सेप्स उसको माउथ क्लीन कर रहे हो. ठीक है, तो आपको पेशेंट को प्रॉपरली हैंडल करना आना चाहिए, पेशेंट को अननेसेसरी आपको हार्म नहीं करना. आई केयर में पेशेंट को कहते हैं लुब्रिकेंट करना उसकी आईज को. ठीक है, सो दैट उसे इरिटेशन ना, उसकी आईज क्लोज करनी है. ठीक है, जेंटली क्लीन करनी है आईज. आई केयर देना है पेशेंट को. आई में कोई परफॉर्मेशन इरिटेशन या फिर डिस्चार्जेस हो रहे तो इन्फॉर्म करना है. और सोडियम यानी एनएस से आपको आईज क्लीन करना है. इसके अलावा आप लुब्रिकेंट भी यूज कर सकते हो आईज के लिए, प्रिस्क्राइब बाय द फिजिशियन ओनली. आर्टिफिशियल टेयर आप यूज कर सकते हो सो दैट की जो आईज है वो मॉइस्ट रहे, ड्राई ना हो. कॉर्निया डैमेज ना, उसके कॉर्निया में से क्लीन करना. आईज को क्लोज नहीं रखना, सॉरी ओपन नहीं रखना, क्लोज करना है फॉर लॉन्ग टाइम तक, उसे ओपन नहीं रखना. ठीक है, टैप कैन में यूज टू द क्लोज आई. आप टेप यूज कर सकते हो आईज को क्लोज करने के लिए. तो आई केयर में हमने क्या देखा, आई केयर में तो आई को करना है हमने सॉफ्ट रखना है. ठीक है, लुब्रिकेंट यूज करना है, आई के कॉर्निया क्लीन होने चाहिए, बस द लाइट एक्सपोजर फॉर लॉन्ग टाइम तक नहीं करना, इसलिए उसकी आईज को हमें क्लोज करना है. सोडियम क्लोराइड से आप आईज को क्लीन कर सकते हो. ठीक है, ना तो न्यूट्रिशन है, न्यूट्रिशन के टोटल पैरेंटल न्यूट्रिशन आपको पेशेंट को देना है. इसमें आपको बताया, जैसे देखो ये बैग दिख रहा है, ऐसा ही बैग, ये बैग क्या टोटल पैरेंटल न्यूट्रिशन क्या. अगर पेशेंट क्या है इनडाइजेस्ट नहीं कर, इनडाइजेशन की प्रॉब्लम है या इंटेस्टाइन ऑब्स्ट्रक्शन है वो डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो हम पेशेंट की जो न्यूट्रिशन नीड होती है उसे हम इस फूड के थ्रू फुलफिल करते हैं. ठीक है, इसमें हमारे सारे न्यूट्रिशन सारे इलेक्ट्रोलाइट्स प्रेजेंस होते हैं जो हमारी डेली बॉडी के डेवलपमेंट के लिए इम्पोर्टेंट है. ठीक है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए. नाउ द एंट्रल फीड बाय द नेजोगैस्ट्रिक नेजोडुजेनियम पीईजी ट्यूब. तो आप क्यों किसी से भी दे सकते हो, जैसे आप आईडी फीडिंग दे रहे हो, आप नेजोगैस्ट्रिक नेजल फीडिंग दे रहे हो, राइट ट्यूब फीडिंग, जेजिनोस्टमी फीडिंग, हम जेजिनोस्टमी कर देते हैं उससे आप फीडिंग दे रहे हो. ठीक है, इंट्रावीनस फ्लूड आर द एडमिनिस्टर फॉर द कोमाटोस पेशेंट. जो आई वी फ्लूड्स होते हैं वो हम एडमिनिस्टर करते हैं स्पेशली कोमा पेशेंट के लिए, जो कि ले नहीं सकते कि वो कोमा में है, तो वो तो ओरल तो कुछ भी नहीं ले सकते. तो आई वी फ्लूड्स उनका फ्लूड इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस करते हो, न्यूट्रिशन की पैरेंटल थेरेपी से करते हो, या फिर जेजिनोस्टमी फीड से करते हो, या फिर राइस ट्यूब से करते हो. ठीक है, जो नोज में लगी हुई होती है, ये आपकी ये आपका जो है ना वो राइस ट्यूब है. ठीक है, नोज से जो हम फीडिंग देते हैं, ये कि आपके स्टमक से, या फिर जेजिनोस्टमी फीडिंग से, ओके यहाँ से होती है, तो राइस ट्यूब दिखा रखी है ऊपर, लेकिन यहाँ से फीडिंग इस तरह से आपकी ओपनिंग होती है, जिसमें ऑस्टमी ओपनिंग की होती है एब्डोमेन में. ओके, नाउ द रिस्क फॉर द इंजुरी, रिस्क फॉर द इंजुरी, फॉर एग्जाम्पल कौन से पेशेंट की सबसे पहले फॉल फ्रॉम हाइट, इस सब साइड रेस क्या करनी है, अप करनी है. जैसे पेशेंट दिखा, अगर इसकी साइड रेस अप नहीं है ना, इसलिए फॉल हो गया. सीजर्स प्रिकॉशन मस्ट बी टेकन, पेशेंट को सीजर्स आते हैं तो आपको क्या करना है, कोई भी शार्प चीज के अगल बगल नहीं रखना, सो दैट पेशेंट को हार्म ना हो. एडिक्वेट सपोर्ट करना है लिम्स का, हेड का. ठीक है, अनकॉन्शियस पेशेंट को टर्न करते हुए, मूव करते हुए. ठीक है, देन प्रोटेक्ट फ्रॉम द एक्सटर्नल सोर्स ऑफ हीट. और जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको स्टीम दे रहे हो, आप कोई भी ऐसी चीज दे रहे हो जिससे पेशेंट बर्न हो सकता है, तो आपको केयरफुली देना है, क्योंकि पेशेंट कॉन्शियस नहीं है कि आपको बताया कि मैं बर्न हो गया हूँ. ठीक है, नाउ द प्रोटेक्ट फ्रॉम द एक्सटर्नल सोर्स ऑफ द हीट. नाउ द ओवर सेटिंग शुड बी अवॉइडेड. ठीक है, ओवर सेडेशन नहीं देना आपको पेशेंट को, क्योंकि अगर ऑलरेडी पेशेंट का बॉडी मूव कर ही नहीं रहा है, उससे मसल कम्प्लीटली रिलैक्स रहेंगे तो स्टिफनेस आ जाएगी. ठीक है, नाउ द असिस्टेंस ऑफ द रीस्ट्रेन, रीस्ट्रेन को आप असिस्ट करना. जैसे कई बार कहते पेशेंट में अनकॉन्शियस कंडीशन से आउट होता है ना, तो वो बहुत ज्यादा रेस्टलेस होता है, तो आपको हम क्या रीस्ट्रेन कहते हैं, बांध देते हैं उसके हाथ पैर को. ठीक है, तो रीस्ट्रेन को लॉन्ग टाइम तक नहीं कर सकते, फोर वाली रीस्ट्रेन कर सकते हैं, उसके बाद रिमूव करना है. ठीक है,
Now impair the bowel and bladder function. Assist the constipation part and the bladder distension. सबको देखना है कि पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन है तो लैक्सेटिव दे रहे हैं, ठीक है, ब्लैडर एक्सटेंडेड है तो आपको देखना है कैथेटराइज किया हुआ कितना यूरिन आउटपुट हुआ है, ठीक है, तो कोई ऑब्स्ट्रक्शंस तो नहीं है. ऑस्कल्टेट द बाउल साउंड को ऑस्कल्टेट करना है. जनरली जो नॉर्मल बाउल साउंड होते हैं आपके पास 30 होते हैं, हाइपो बाउल साउंड अगर मोर देन 30 आते हैं और हाइपो बाउल साउंड अगर लेस देन 5 आता है, ठीक है, तो 5 to 30 के बीच में नॉर्मल बाउल साउंड होते हैं आपके. नियर टू हम लाइकल चेक करते हैं. स्टूल सॉफ्टनेस और लैक्सेटिव मे बी गिवन इफ द नीड है. अगर पेशेंट को स्टूल पास नहीं हो रहा तो लैक्सेटिव हो गए. ब्लैडर कैथेटर मे बी डन, ठीक है, तो ब्लैडर कैथेटराइज आपको हमेशा करना है सो दैट कि आप यूरिन मेजर कर सको कितना इनपुट आउटपुट हुआ है और बेड वेटिंग से प्रिवेंट कर सको, क्योंकि पेशेंट के तो अपने स्पीशीज में कंट्रोल नहीं है. कैथेटर केयर मस्ट बी प्रोवाइडेड अंडर द एसेप्टिक टेक्निक. आपको कैथेटर केयर देना है, डे में 3 times देना है सो दैट कि प्रिवेंट कर सकते हैं इन्फेक्शन को. कैथेटर को आपको 1 week चेंज करना है और अकॉर्डिंग टू हॉस्पिटल पॉलिसी चेंज करना है, ठीक है. मॉनिटर द यूरिन आउटपुट एंड कलर. यूरिन का कलर कैसे है, उसमें कोई ब्लड तो नहीं आ रहा है, ठीक है, वो आपको चेक करना है. इनिशिएट द ब्लैडर ट्रेनिंग एज सून एज द कॉन्शियस हैज रिगेन्ड. जैसे जैसे पेशेंट क्या होता है कॉन्शियस की कंडीशन में आ रहा है, कोमा से बाहर आ रहा है, वैसे वैसे पेशेंट को आपको ब्लैडर ट्रेनिंग देनी है सो दैट कि खुद से अवॉइड कर सके. रिस्क फॉर द कॉन्ट्रैक्चर, ठीक है, तो जो पेशेंट के मसल्स में रिजिडिटी होती है उससे प्रिवेंट करके मेंटेन द एक्सट्रीमिटीज इन फंक्शनल पोजीशन बाय प्रोवाइडिंग अ प्रॉपर सपोर्ट. एक तो पेशेंट को प्रॉपर सपोर्ट देना है, प्रॉपर पोजीशन की मेंटेन करनी है. इसके अलावा हम पेशेंट के लिए आपने देखा होगा फिजियोथेरेपिस्ट आते हैं तो आप एडवाइस कर सकते हो, ठीक है. और सपोर्टिव डिवाइसेस जो आपने लगाए हैं आप वो आदि रिमूव करने हैं. फूड सपोर्ट शुड बी प्रोवाइडेड और फूड ड्रॉप्स ना हो इसलिए फूड सपोर्ट देना है पेशेंट को. सेंसरी स्टिमुलेट ब्रेन मीन सेंसरी इनपुट. ब्रेन को क्या होता है सेंसरी इनपुट चाहिए होता है. तो वाइडली बिलीव दैट द हियरिंग इज द लास्ट सेंस टू गो. तो ये बिलीव करते हैं हम कि जब कोई पेशेंट डेथ होता है ना तो उसका जो हियरिंग होता है वो लास्ट में जाता है. तो अनकॉन्शियस पेशेंट तो क्या है वो अनकॉन्शियसनेस में है पर सुन सकता है. देखा गया कि बहुत से ऐसे पेशेंट जब रिकवर होते हैं ना तो उन्हें याद रहता है कि उन्हें मीन्स उनके ड्यूरिंग अनकॉन्शियसनेस के टाइम पे उसे ये बोला गया था या फिर ये प्रोसेस किया जा रहा था, ठीक है. टॉक एक्सप्लेन टू द पेशेंट व्हाट इज गोइंग ऑन. जब भी आप अनकॉन्शियस पेशेंट है इसको मतलब ये नहीं कि आप आराम से किए जा रहे हो कोई प्रोसीजर. दिस इज आवर रूल्स दैट व्हेनेवर यू हैव टू स्टार्ट द प्रोसीजर द पेशेंट यू हैव टू एक्सप्लेन द प्रोसेस टू द पेशेंट. तो ऐसा आपको अनकॉन्शियस पेशेंट के साथ भी करना है. अपॉन वॉकिंग मैनी क्लाइंट रिमेम्बर. जब वो अवेक होते हैं ना अवेकिंग होती है जब क्लाइंट की तो उन्हें याद रहता है कि उनकी क्या प्रोसेसिंग हुई है, वो जब स्लीपिंग में था तो उनसे क्या कहा गया है, ठीक है. तो नर्स मस्ट बी स्लो रिस्पेक्ट, ठीक है, उसे रिस्पेक्ट शो करनी है पेशेंट के लिए और फैमिली मेंबर्स को इंक्रीज करना है, उन्हें कंट्रीब्यूट करना है, पेशेंट की केयर में नॉलेज प्रोवाइड करना है, ठीक है, एज वेल एज दे हैव टू सपोर्ट द मीन्स उनको इन्वॉल्व करना है कि उसे केयर प्रोवाइड करे और सपोर्ट करे, उन्हें साइकोलॉजिकल सपोर्ट करे, ठीक है. Afford the privacy both the client and family deserve. Family और client अगर कोई privacy रखती है तो आपको privacy maintain करनी है. For example, कोई भी ऐसी बात है जो confidentiality आपको रखनी है आपको सब कुछ आगे नहीं बताना, आपको वो बात confidential रखनी है, ठीक है. Afford the then the encourage is stimulate by patient आप stimulate कर सकते हो massage करके, ठीक है, उसके hair को calm करके. Playing music आप लगा सकते हो, slow music लगा सकते हो, उसके आगे बुक पढ़ सकते हो. बींग इन परफ्यूम फ्लावर या परफ्यूम की स्मेल से अपडेट दम फैमिली न्यूज, ठीक है, और जो भी फैमिली में हो रहा है वो फैमिली न्यूज तो इसके लिए आप क्या करोगे जो उनके फैमिली मेम्बर है उनको इंकरेज करो कि वो इस तरह से उसको मीन्स पेशेंट के साथ इस तरह से वो जब भी पेशेंट से मिलते हैं तो वो इस तरह से उसके साथ बिहेव करें, मसाज करें या फिर आप मसाज करते हो या आप कॉम्बिंग करते हो या अपने स्लो म्यूजिक लगाया है या फिर जब रिलेटिव आते हैं तो वो बुक पढ़ रहे हैं उसके सामने या फिर परफ्यूम फ्लावर डिफरेंट फ्लावर का स्मेल आ रहा है, आज मैंने ये परफ्यूम लगाया है देखो उसका स्मेल इतना अच्छा है. अपडेट देम फैमिली और जो भी उनकी फैमिली में हो रहा है इसका बर्थडे था आज ये आज फैमिली में ये हुआ है ऑल दिस थिंग. तो इससे क्या होगा पेशेंट क्या होता है अपनी मीन्स पेशेंट की रिकवरी जल्दी होती है, पेशेंट को मीन्स कॉन्फिडेंस आता है, ठीक है, मोटिवेट होता है पेशेंट. इम्पेयर द फैमिली प्रोसेस फैमिली मेंबर को इन्वॉल्व करना है पेशेंट की केयर में. कम्युनिकेट करते रहना फैमिली मेंबर के साथ जो भी प्रोसेस हो रहा है जो भी पेशेंट की कंडीशन है, ठीक है. फैमिली मेंबर को अलाउ करना है कि वो पेशेंट के सामने बैठे, ठीक है, पेशेंट के साथ रहे
ओके आपने देखा होगा अब तो ओपन आईसीयू बन गए हैं. ओपन आईसीयू में क्या होता है, पेशेंट की जो एक फैमिली मेंबर होता है पेशेंट के साथ नहीं रहता है. इसके अलावा एक्सटर्नल सपोर्ट आपको देना है सिस्टमैटिक, लाइक प्रोफेशनली आपको एक्सटर्नल सपोर्ट करना है फैमिली को, ठीक है, कि जो भी कंडीशंस हैं या फिर जो भी पेशेंट की जो केयर है, ठीक है, प्रोग्नोसिस है, वो आपको एक्सप्लेन करना है, सपोर्ट भी करना उन्हें, ठीक है, एज अ काउंसलर उन्हें काउंसलिंग करना है, एज अ रिलीजियस उनको सपोर्ट करना है, क्योंकि बहुत से रिलीजन होते हैं, अपने अपने रिलीजन के मिथ्स हैं या फिर अपने अपने बिलीव्स हैं, तो उनको आपको सपोर्ट करना है, रिस्पेक्ट करना है. क्लैरिफिकेशन क्वेश्चन शुड बी इनक्रेज, अगर वो फैमिली मेंबर कोई भी क्वेश्चन करते हैं तो आपको वो क्लैरिफाई करना है और हमको प्रॉपर नॉलेज देनी है उसके रिगार्डिंग. ओके सो आई होप यू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक. सो इफ यू हैव एनी डाउट यू आर फ्री टू आस्क. ओके थैंक यू.